وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال تعالى في موضع آخر قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام قسم کی حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا اور بے شبہ درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ پر جن کا نام نامی اسم گرامی احمد مشتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. برادران اسلام، نوجوان دوستوں، بزرگوں اور بھائیوں، آج بتاریخ 11 ربیع الاول 1429 ہجری مطابق 19 مارچ سن 2008 عیسوی کے اس پروگرام میں جو المکتب التعاونی للدعوت والارشاد و تعاونی الجالیات بگا کی طرف سے اس خوبصورت سے ایڈیٹوریم میں منعقد ہو رہا ہے، اس میں جس موضوع پر میں آپ حضرات سے گفتگو کرنے کا شرف حاصل کرنے جا رہا ہوں وہ موضوع ہے میلاد النبی کی شرعی حیثیت. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس عظیم اور اس اہم اور حساس موضوع پر بصیرت افروز دلائل اور براہین کے ساتھ بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائیں اور اللہ عز و جل ہم سب کو سن کر سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین. دوستو اور بھائیو، وقت بڑا ہی قیمتی ہے اور بہت ہی کم بھی ہے اور میں آپ حضرات کا زیادہ وقت لینا بھی نہیں چاہ رہا کیونکہ مجھے بھی اسی رات فوری طور پر اس لیکچر کے بعد یہاں سے تقریباً 300-400 کلومیٹر رات میں اسی وقت الغات کے لیے بریدہ ہوتے ہوئے سفر کرنا ہے، اس لیے میں اپنے اس موضوع کو اختصار کے ساتھ بور بلا اور تفصیلی تمہید کے میں آپ حضرات کی خدمت میں رکھنے کی کوشش کر رہا ہوں. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالی ہمیں اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین. دوستو اور بھائیو، میلاد کس کو کہتے ہیں؟ میلاد یہ اصل میں عربی کا لفظ ہے اور اس مقام اور اس زمانے اور اس وقت کو میلاد کہا جاتا ہے جہاں پر کوئی پیدا ہوتا ہے، جگہ جہاں کوئی پیدا ہوتا ہے اس کو، اس جگہ کو مقام میلاد، پیدائش کی جگہ، اور زمانے کو بھی جو ہے زمن میلاد یعنی پیدا ہونے کا زمانہ کہا جاتا ہے. خاتم النبیین حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں پیدا ہوئے اور جس زمانے میں پیدا ہوئے اسی کو میلاد النبی کے نام سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جائے پیدائش یا وقت پیدائش، اس کا معنی اور مفہوم اور یہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہاں پیدا ہوئے؟ آپ سب جانتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جائے پیدائش مکہ مکرمہ ہے اور ابو یوسف کا وہ مقام ہے جہاں پر کچھ دنوں پہلے ایک عام مکتبہ لائبریری قائم تھی مکہ مکرمہ میں، وہی جگہ تھی جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے. اور جس زمانے میں پیدا ہوئے، کون سی تاریخ تھی، کون سا وقت تھا، کون سا ٹائم تھا، اصل میں دن کے بارے میں تو کنفرم ہے کہ اللہ کے رسول یوم الاثنین یعنی سوموار یعنی پیر کے دن پیدا ہوئے، پیر کے دن پیدا ہوئے. البتہ تاریخ میں کئی تاریخ آتی ہے کہ 12 ربیع الاول کو پیدا ہوئے یا 9 ربیع الاول کو پیدا ہوئے، ربیع الاول میں پیدا ہوئے یا رمضان میں پیدا ہوئے یا رجب میں پیدا ہوئے، اس تعلق سے، تاریخ کی تعلق سے کون سی تاریخ کو پیدا ہوئے، تمام اہل سیر اور مورخین کا اس تعلق سے اختلاف ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں 12 ربیع الاول کو پیدا ہوئے، کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں بلکہ 9 ربیع الاول کو پیدا ہوئے، اس تعلق سے اختلاف ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں ربیع الاول میں پیدا ہوئے، کچھ لوگ کہتے ہیں ربیع الاخر میں پیدا ہوئے، کچھ
لوگ کہتے ہیں رجب میں پیدا ہوئے اس میں بھی اختلاف ہے بہرحال لیکن اس میں سارے تاریخ دانوں اور مورخین اور اہل سیر کا اتفاق ہے کہ 12 ربیع الاول کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ضرور وفات پائے ہیں 12 ربیع الاول کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی موت ہوئی ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دار فانی سے کوچ کر کے جو ہے اللہ کو پیارے ہوئے ہیں البتہ انگریزی جو تاریخ ہے اس تاریخ میں یہ آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگست کے مہینے میں کون سے مہینے میں اگست کے مہینے میں پیدا ہوئے جو 570 عیسوی کی تاریخ تھی اگست کا مہینہ 570 عیسوی کی تاریخ تھی جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے میلاد کے تعلق سے وقتاً فوقتاً جب بھی یہ موسم آتا ہے 12 ربیع الاول کا جس موسم میں ہم اور آپ سانس لے رہے ہیں کل 12 ربیع الاول ہے اور ہمارے ملکوں کے اندر ہو سکتا ہے ایک دو دن کے بعد بر صغیر میں ہندوستان میں پاکستان بنگلہ دیش وغیرہ میں ایک دو دن کے بعد 12 ربیع الاول کی تاریخ آئے لیکن جب بھی یہ موسم آتا ہے تو بہت سارے کتابچے اور بہت سارے پمفلیٹ اور بہت سارے تقریریں منظر عام پر آتی ہیں اور بہت سارے بیانات علماء دیتے ہیں لیکن کچھ لوگ مخالفین ہیں کچھ لوگ موافقین ہیں مسئلہ جوں کا تو ہی رہتا ہے کوئی واضح بات عوام کے سامنے نہیں آتی اور جب کبھی کسی مسئلے پر علماء کے درمیان اختلاف ہوتا ہے اور علماء کے اندر اختلاف پیدا ہوتا ہے تو بیچارے عوام شش و پنچ میں رہ جاتے ہیں حیران میں رہ جاتے ہیں کہ کس کی مانے اور کس کی نہ مانے وہ کہہ رہے ہیں میلاد النبی منانا جائز ہے کوئی کہہ رہا ہے میلاد النبی منانا بدعت ہے کوئی کہہ رہا ہے کچھ کوئی کہہ رہا ہے کچھ عوام کی اکثریت یہ تمیز نہیں کر پاتی کہ کون سا راستہ صحیح ہے اور کون سا راستہ غلط ہے تو پھر وہ حیران و شزدر کے عالم میں یہ ہوتا ہے کہ وہاں پر پلٹ کے چلے جاتے ہیں جہاں ان کی عقل کام کرتی ہے کہ ہمارے باپ دادا جیسے کرتے آئے ہیں ہم بھی ویسے کرتے رہیں گے نہ مخالفین نہ موافقین بعض لوگ اس سلسلے میں ضد اور ہٹ دھرمی پر بھی اتر آتے ہیں اور جو لوگ عید میلاد النبی نہیں مناتے انہیں کافر اور نہ جانے کیا کیا کہتے ہیں اہل حق جو علماء ہیں ان کا یہ فریضہ بنتا ہے کہ وہ امت کی ہر دور کے اندر رہنمائی کریں اور امت کو صحیح بات بتلائیں اور ابطال باطل باطل کو باطل اور حق کو حق بیان کریں لوگوں کے سامنے اور یہ ناگوار فریضہ بہرحال اہل حق علماء کو انجام دینا پڑتا ہے آئے دن باطل پرست نت نئے دلائل اور براہین کے ذریعے سے لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں تو ضرورت اس بات کی ہے کہ اس کو بیان کیا جائے اور ہماری یہ مجبوری ہوتی ہے کہ اگر ہم امت کو یوں ہی چھوڑ دیں کہ بھائی وہ اپنے مرضی کے مطابق جیسا چاہیں ویسا عمل کریں یا یہ محاذ اگر ہم نہ سنبھالیں تو امت یقیناً شرک اور بدعت اور نہ جانے کن کن خرافات میں کھو جائے گی بلکہ دین کا نقشہ ہی ایک طرح سے بدل جائے گا اور وہ دین جس جو مکمل ہو چکا ہے اتمام نعمت ہو چکی ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے الیوم اکملت لکم دینکم کی مہر لگا دی ہے کہ آج میں نے تمہارے دین کو مکمل کر دیا ہے یہ بشارت اور یہ خوشخبری یہودیت اور مجوسیت کے راہوں پر چلی جا سکتی ہے امت بھٹک سکتی ہے اس لیے یہ ناگوار فریضہ انجام ہمیں دینا پڑتا ہے کہ ہم امت کو کے سامنے وہ باتیں رکھیں جو کتاب اللہ کی ہے اور وہ باتیں رکھیں جو سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہیں اللہ تبارک تعالیٰ نے اس دنیا کے اندر ایسا نہیں ہے کہ سب کو اندھا رکھا ہے بلکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس دنیا کے اندر اہل حق کی جماعت کو قائم و دائم رکھا ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ لا تزال طائفۃ من امتی ظاہرین الحق میری امت کی ایک جماعت ہمیشہ حق کے اوپر حق کو مضبوطی کے ساتھ پکڑے رہے گی غالب رہے گی یہاں تک کہ قیامت آ جائے گی گالی دینے والے انہیں گالیاں دیں گے لیکن وہ ڈٹ کر دین اسلام کی تبلیغ اور صحیح دین کو دنیا کے سامنے پیش کرتے رہیں گے اور الحمدللہ آج بھی ایسے لوگ اس دنیا کے اندر موجود ہیں اہل علم سے ایک درخواست یہ بھی ہے جو صاحب علم لوگ ہیں کہ وہ شرک اور بدعت جو ایک بہت بڑی خطرناک برائی ہے اور امت کے اندر پنپتی ہے اور امت کے اندر جڑ پکڑ چکی ہے اس کو اپنا موضوع بنائیں موضوع سخن بنائیں بہت سارے موضوعات ہیں ان موضوعات کے تعلق سے بہت سارے لوگ بولتے رہتے ہیں یہاں تک کہ اہل باطل بھی ان کے خلاف زبان درازیاں زبان کھولتے ہیں مثال کے طور پر زناکاری ہے بدکاری ہے چوری ہے ڈکیتی ہے جھوٹ ہے اور اسی طرح سے شراب ہے اسی طرح سے یہ موضوعات
जो मुनकरात हैं इनके खिलाफ बहुत सारे लोग आवाज उठाते हैं और बहुत सारे लोग तकरीरें करते हैं, तहरीरें भी उनकी आती। इसी तरह से अच्छा रहना चाहिए, अच्छे आमाल करने चाहिए। आमाल की ये फजीलतें हैं, नमाज की ये फजीलतें हैं, रोजे की ये फजीलतें हैं, हज की ये फजीलतें। इस ताल्लुक से भी बहुत सारे लोग बातें करते रहते हैं, यहां तक कि जिन्हें आप बुरा समझते हैं, जिन्हें आप गुमराह समझते हैं, जिन्हें आप अहले बातिल समझते हैं, वो भी नमाज की तबलीग, नमाज की अहमियत, नमाज के फजाइल, नमाज के मकाम, रमजान के मकाम, हज के मकाम, मर्तबे बताते रहते हैं, है ना। लेकिन ये मौजू जो शिर्क बिदात का मौजू है, ये बहुत कम लोग इसके ऊपर जुबान खोलते हैं। ये बहुत खाल खाल कहीं कुछ ऐसे लोग नजर आएंगे जो इसके खिलाफ तलवार बनकर के खड़े हों, शमशीर बर्रा बनकर के लोगों के सामने इन बातों को वाजह करते हों। ये बहुत कम लोगों के अंदर ये खासियत मौजूद है, और ये अल्हम्दुलिल्लाह ये शर्फ हासिल है अहले हक को कि वो जहां कहीं भी तकरीर करते हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह इस मौजू को जरूर रखते हैं। इस दौर में चूंकि ज्यादती शिर्क बिदात करने वालों की है, अक्सरियत शिर्क बिदात करने वालों की है, और उम्मत अक्सरियत उम्मत की अक्सरियत शिर्क बिदात में डूब रही है, इसलिए अहले इल्म का ये फरीजा बनता है कि वो इस मौजू को खास तौर से अपनी तकरीरों और तहरीरों का मौजू बनाएं और लोगों के सामने बिदात बताएं कि बिदात ये हैं, शिर्कियात ये हैं। क्यों? ये वो खतरनाक बीमारियां हैं कि जिनके होते हुए कोई भी दवा फायदेमंद नहीं हो सकती। जैसे एक कैंसर के होते हुए कोई भी इलाज फायदेमंद नहीं हो सकता, कोई दवा कारगर नहीं हो सकती, ऐसे ही आमाल और अकायद के अंदर शिर्क व बिदात के होते हुए कोई भी नमाज, कोई भी रोजा, कोई भी हज, कोई भी जकात, कोई भी नेकी, कोई भी खैर, कोई भी भलाई अल्लाह तबारक तआला के यहां मर्दूद करार पाती है और वो उसकी कोई अहमियत नहीं होती। अल्लाह ने फरमाया क़दिमना इला मा अमिलु फजअलनाहु हमा हबा मंज़ूरा। लोगों ने आमाल पेश किए, लोगों ने बड़े बड़े आमाल पेश किए, लेकिन हमने उन्हें रेत के जर्रों की तरह उड़ा दिया, यानी उनकी कोई अहमियत अल्लाह तबारक तआला के यहां नहीं होती। इसीलिए अल्लाह तआला ने फरमाया कि इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युशरक बिह व यग़फिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा। अल्लाह तमाम गुनाहों को तुम्हारे लिए चाहे माफ कर दे, लेकिन अगर नहीं माफ करेगा तो शिर्क बिल्लाह को नहीं माफ करेगा। तो ये वो मौजूआत हैं कि उम्मत के सामने खोल करके बयान किए जाएं, और शैतान ने उम्मत के दिलों के अंदर, लोगों के दिलों के अंदर भी बाज लोगों के इस शिर्क को, इस बिदात को बड़े ही हसीन और बड़े ही खूबसूरत अंदाज से मुजय्यन और आरास्ता करके बिठा भी दिया है। नहीं नहीं, ये ना छोड़ना, नहीं नहीं इससे ना हटना। क्यों? शैतान को पता है कि इस मुद्दे पर हम इसको बिठा के रखेंगे और ये जहर इसके दिल में रहेगा, इसके अकीदे में रहेगा, तो इसका कोई भी अमल अल्लाह ताला के यहां काबिले कबूल नहीं होगा। इसलिए शैतान इसी के ऊपर ज्यादा जोर लगाता है। तो मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों और भाइयों, आज की ये मजलिस और ये महफिल इस नाहिये से बड़ी मुबारक है कि आज हम एक अहम मौजू को सुन रहे हैं जो उम्मत के अंदर घर कर चुका है, और ये मिलादुन नबी के नाम पर जो कुछ हमारे मुल्कों के अंदर होता है, इसकी शरई हैसियत क्या है, इसका शरीयत इस्लामिया में इसका मकाम क्या है, इसका हुक्म क्या है, इसको हम यहां सुनने के लिए बैठे हुए हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बाज कुरान पढ़ने वाले ऐसे भी हैं, कुरान पढ़ते हैं लेकिन पढ़ने वाले पर कुरान खुद लानत भेजता है। पढ़ने वाले पर खुद कुरान लानत भेजता है। क्यों? इसलिए कि वो कुरान पढ़ता है लेकिन कुरान के मुताबिक उसका अमल नहीं होता है, कुरान के तकाजे को वो पूरा नहीं करता है। वो इस खुशफहमी में रहता है कि मैं तो कुरान पढ़ रहा हूं, खलास, मैं तो बड़ा अच्छा काम कर रहा हूं, बड़ा नेक का काम कर रहा हूं, लेकिन उसे ये पता नहीं होता कि कुरान जो है उसके ऊपर खुद लानत भेजता है। तो अब आप इससे अंदाजा लगाएं। क्यों? इसलिए कि कुरान को सही ढंग से नहीं पढ़ता, कुरान के मुताबिक अमल नहीं करता। ऐसे ही दुनिया के अंदर बहुत सारे आमाल हैं कि इंसान करता है, खुश रहता है कि बड़ा अच्छा अमल है, बड़े अच्छे अमाल करते हैं, लेकिन अल्लाह की लानत ऐसे अमाल करने वालों के ऊपर होती है। क्यों? इसलिए कि वो सुन्नत के मुताबिक, अल्लाह के फरमान और रसूल के फरमान के मुताबिक उसका अमल नहीं होता है। इस तरह से उस अमल करने वाले पर अल्लाह और उसके रसूल की लानत होती है। इसलिए मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों और भाइयों, हमें हर अमल करने से पहले यह देख लेना चाहिए कि यह अमल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बतलाया है, सहाबे कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन से यह चीज साबित है कि नहीं साबित है, तब हमें वो अमल करना चाहिए। उससे पहले हमें जुरात नहीं करनी चाहिए। आज जितनी बिदतें और लगवियात मुसलमानों में राइज हैं, उनका बुनियादी सबब क्या है?
उनका बुनियादी सबब यही है कि वो सुन्नत रसूल, हुक्म रसूल और हुक्म अल्लाह से बिल्कुल दूर हैं और उन और जो है अल्लाह और उसके रसूल के अहकाम को उन्होंने नज़रअंदाज कर दिया है। किसी काम को करते वक्त एक लम्हे के लिए भी अगर वो इंसान सोचे और देखे कि मुझे ये अमल करना है और तो फिर हमें ये देखना है कि अल्लाह ने हुक्म दिया है कि नहीं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया है कि नहीं, अगर वो सोच ले तो यकीनन वो तहकीक करेगा, तफ्तीश करेगा, तलाश करेगा, तब जाकर के किसी नतीजे तक पहुंच सकता है। मिसाल के तौर पर ये मिलाद ले लें, मिलाद आदमी करता है, अगर आप उससे पूछें आप क्यों करते हो, तो हमें अल्लाह के नबी से मोहब्बत है, कहते हैं कि जो आशिकाने मुस्तफ़ा हैं, आशिकाने रसूल हैं, वो मिलाद मनाते हैं, जो गद्दाराने रसूल हैं वो जो है इसकी मुखालफत करते हैं। हालांकि ये जज्बा मोहब्बत का अच्छी चीज़ है, लेकिन मोहब्बत करने के इजहार के जो तरीक़े हैं वो हमें देखने पड़ेंगे कि वो इजहार करने का तरीका क्या है। आदमी मोहब्बत करता है अपनी माँ से, अब आदमी मोहब्बत करता है अपनी बेटी से, आदमी मोहब्बत करता है अपनी बीवी से, आदमी मोहब्बत करता है अपने बच्चों से, लेकिन मोहब्बत के इजहार के सब के तरीके क्या हैं बोलो, अलग अलग है। बीवी से मोहब्बत करने का, मोहब्बत करता है लेकिन उसके इजहार का तरीका अलग है, माँ से मोहब्बत करता है लेकिन उससे मोहब्बत के इजहार का तरीका अलग है। ये नहीं कि जिस तरह बीवी से मोहब्बत करता है और उससे मोहब्बत का इजहार करता है ऐसे ही वो अपनी बेटी से भी करेगा। हाँ, मोहब्बत है यकीनन, लेकिन उसके इजहार करने के जो तरीके हैं उसके वसूल और जाबते हैं। ऐसे ही आदमी को अल्लाह से मोहब्बत है, रसूल से मोहब्बत है, सालहीन से मोहब्बत है, आदमी को नेकूकारों से मोहब्बत है, लेकिन ये दर्जात हैं, ये फर्क हैं। अल्लाह से मोहब्बत करने का हुक्म, रसूल से मोहब्बत करने का हुक्म सबको दिया गया है, लेकिन और हम सब करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन इनसे इजहार का ताल्लुक, जहां तक इजहार करने का जो ताल्लुक है वो मुख्तलिफ है। अल्लाह से मोहब्बत करने इजहार का ताल्लुक अलग है, हम अल्लाह से मोहब्बत करते हैं उसके इजहार का ताल्लुक, उसके इजहार का तरीका यह है कि हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, हम अल्लाह के लिए सजदा करते हैं, हम अल्लाह रब्बुल इज्जत की हमदो सना करते हैं, हम अल्लाह के लिए रुकू करते हैं, हम अल्लाह के लिए नमाज अदा करते हैं, हम अल्लाह के लिए हज करते हैं, हम अल्लाह के लिए ज़कात देते हैं, है कि नहीं। अब आदमी औलिया सालहीन से भी मोहब्बत करता है, अब वो कहे कि हम तो जनाब अली हम वैसे ही मोहब्बत करते हैं, अल्लाह से भी मोहब्बत करते हैं, इनसे मोहब्बत करते हैं। अब औलिया और सालहीन से मोहब्बत के इजहार का तरीका कि हम इनके लिए सजदा करेंगे, हम इनके लिए रुकू करेंगे, हम इनके लिए ज़कात देंगे, हम इनके लिए ये करेंगे, हम इनके साथ रोएंगे, गिड़गिड़ाएंगे, इनको पुकारें, ये इजहार का तरीका गलत है या सही है बोलो, गलत है। क्यों? ये तरीका इजहार का अल्लाह के लिए, जो अल्लाह के लिए खास है, अल्लाह के गैरुल्लाह के लिए ये खास, ये गैरुल्लाह के लिए नहीं किया जा सकता। तो ऐसे ही मिसाल के जरिए समझिए कि माँ बाप बहन बेटी बीवी सबसे मोहब्बत करता है आदमी, लेकिन हर एक से इजहार मोहब्बत के इजहार का जो तरीका होता है वो जुदा जुदा होता है, अलग अलग होता है। अगर खलत मलत करे, अगर खलत मलत करे तो फिर क्या होगा, यहीं पर गुनहगार होगा। वो बीवी से इजहार मोहब्बत का जो तरीका है, हैं बेटी से कहे, अपनी बेटी से कहे बेटी आई लव यू, हैं तो दुनिया जूते मारेगी, बेगैरत तुझे आई लव यू कहना था तेरी बेटी मिली थी, तेरी बहन मिली थी, है कि नहीं। इसलिए मेरे अजीजों, जहां जो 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 और ये जहां जो है उसको वहीं रखा जाए। आज देखा देखी बहुत सारी चीजें होती हैं, यहूदियों को, नसरानियों को और दुनिया वालों को, दुनिया देखा कि जो जनाब अली क्रिसमस मनाते हैं कौन लोग, नसरानी लोग, और बहुत बड़ा अपने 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 तई जश्न करते हैं। देखो जिन जिन जगहों पर क्रिश्चियन होते हैं वहां जो क्रिसमस डे मनाया जाता है, हजरत ईसा की बर्थडे मनाई जाती है, क्या क्या जश्न और क्या क्या खुराफात होते हैं। आप ये देखें, इसी तरह से हिंदू लोग जो है ये रामनवमी मनाते हैं, उनके यहाँ भी जश्न का एक तरीका है और वो अपने अपने देव अपनी देवी देवताओं से मोहब्बत का वो इजहार करते हैं। इसी तरह से आप ये देखें कि जैन मजहब के लोग ये महावीर जयंती मनाते हैं, महावीर जयंती डे मनाते हैं। इसी तरह से जज्बाती तौर पर हर मजहब वाला अपने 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 बड़ों के लिए जन्मदिन मनाता है। जब देखा गया कि जनाब सब लोग मना रहे हैं तो मुसलमानों भी सोचा भी सब अपने अपने बड़े बड़े लोगों का डे मना रहे हैं तो हम भी अपने बड़े का डे मनाएं, हम भी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का डे मनाएं, हम उनका बर्थडे मना रहे हैं ईद मिलादुन नबी के नाम से नौज़बिल्लाह। ये जज्बाती तौर पर एक मोहब्बत है जिसको बहरहाल अब उसके लिए इजहार का उसका तरीका ही अपनाया गया। कव्वालियाँ हैं और नज़म हैं और गुलू किस्म के नात हैं और जश्न हैं और
सबीरें लगाई जा रही हैं, जुलूस निकाले जा रहे हैं, तौर जनाबे वाले झंडे हैं और न जाने क्या क्या अला बला। आपके आप जानते हैं कि आज ही से हमारे मुल्कों में एक महीने से ही तैयारियां शुरू हो गई होंगी, चौक सजाए जा रहे होंगे, मस्जिदें रोशन की जा रही होंगी, कुमकुमे लगाए जा रहे होंगे, बाकायदे बच्चों को ड्रामा करवाया जा रहा होगा, सजाया जा रहा होगा। अब 12 रबीउल अव्वल जब आएगा, तारीख आएगी, ऊंट के ऊंट निकलेंगे, कारें निकलेंगी, गाड़ियां निकलेंगी, ट्रक निकलेंगे, लोग भर भर करके और झंडे ले लेकर के जनाब ट्रैफिक जाम, ट्रैफिक जाम, भूखे कोई मरे, चाहे कोई लड़े, चाहे कुछ भी हो, ट्रैफिक जाम है। हजरत बिलाल हबशी, औजु बिल्लाह, लानतुल्लाह अल काज़िबीन, झूठ बोलने वाले पर अल्लाह की लानत हो, मैंने अपनी आंखों से देखा। एक दफा मेरी फ्लाइट थी, मैं पढ़ने के लिए मदीना यूनिवर्सिटी आ रहा था, उसी तारीख को मेरी फ्लाइट थी और मैंने देखा कि मैं मालोनी से अपने भाई के घर से निकला और ट्रैफिक जाम, इतनी जाम, और मैंने अपनी आंखों से देखा, औज़ु बिल्लाह की आंखों से आंसू उछल पड़े, अल्लाहु अकबर, कि एक हाथ गाड़ी होती है जिसको ठेला कहते हैं, ठेले को लंबी सी हाथ गाड़ी होती है, उसके ऊपर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक गुंबद खदरा बनाया हुआ है और जनाब अली हजरत और एक एक आदमी मोटा मुसंडा खूब चिकना सफा चट बाल भी सब कुछ सब उसके ऊपर काली पेंट लगाई हुई है और उसको जनाबे अली चमड़े का एक इतना कमर तक एक चमड़े का की सदरी पहनाई हुई है और चमड़े का एक लिबास पहनाया हुआ है और हाथ गाड़ी के ऊपर में रस्सी बांधकर काली सी उसको जो है गर्दन में डाली हुई है और आगे दो दो तीन तीन ऊंट हैं, उसके ऊपर एक बुजुर्ग हैं सऊदी लिबास पहने हुए, दो दो बच्चे हैं हाथों में तस्वीर लटका करके और आगे आगे कारें और झंडे और बैनर्स और पीछे पीछे ये जो है ठेला घसीटते हुए ये गुंबद खदरा चल रहा है। तसव्वुर दिया जा रहा है कि ये बिलाल हबशी हैं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम थे। अस्तग़फिरुल्लाह, ये मुसलमान हैं जिन्हें देख के शर्माए यहूद, उस पर नारे लगते हैं, ये बिलाल हबशी थे, ये शख्स बिलाल हबशी है, औज़ु बिल्लाह, जिसका किरदार अदा कर रहा है वो बिलाल हबशी, जिसका मकाम और मर्तबा, अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि जब मेराज की रात में जन्नत की सैर कर रहा था, ए बिलाल, मैंने तेरे कदमों की आहट अपने आगे आगे सुनी है, वो बिलाल हबशी। आज उसकी नक्काली कर रहे हैं गुंबद खदरा उठा करके, आप देखिए उसका तवाफ होता है, नजर नियाज चढ़ाए जाते हैं, लोग तबर्रुक हासिल करते हैं, लोग उसको चूमते हैं, धुलते हैं, जाने क्या क्या औरतें मर्द सब खुराफात करते हैं। ये मुसलमान इस तरह से ईद मिलाद उन नबी का जश्न हमारे मुल्कों के अंदर बहरहाल मनाया जाता है, घर घर में रोशनी, मस्जिदों में रोशनी, मिलाद खानियां हो रही हैं, कव्वालियां हो रही हैं और जो है बड़े बड़े मोटे मोटे मुसंडे मौलवी जनाब अली अपने लबों को पानों से सुर्ख करके और खूब सुरमे लगाकर और जुल्फें सवार कर और गलों में रुमाल डालकर रंग बिरंगे गेरवे और हरे कलर की टोपियां और मुफलरें लगा लगा के बैठ के चिल्ला रहे होते हैं जिसने ईद मिलाद उन नबी बनाओ और ये करो वो करो, शोरा पढ़ रहे होते हैं और लोग झूम रहे होते हैं, है कि नहीं? अस्तग़फ़िरुल्लाह। और आजकल तो बाकायदे टीवियों पर भी और कैसेटों के अंदर भी, हाँ बोलो मरहबा, बोलो मरहबा, कंधे उचका उचका कर, कमर हिला हिला करके, माइकों को लेकर के गाने गाते हैं, लाइटिंग के जरिए से औरत मर्द को सबको झुमाया जाता है, बोलो मरहबा, नबी की पैदाइश मरहबा, जश्न ईद मिलाद, हमने सीवी देखी मरहबा, बड़े बड़े फासिक फाजिर खबीज किस्म के, अब तो बाकायदे पहले कव्वाल होते थे, दड़मुंडे होते थे, अब तो बाकायदे दाढ़ियां रख रख करके जनाबे अली टोपियां लगा लगा कर मौलवियों की शक्लों सूरतें अपना अपना कर पढ़ रहे हैं, बोलो मरहबा, झंडे लहराए जा रहे हैं और कंधे और आगे एक आदमी नाद पढ़ता है, की ड्रामेबाजियां हो रही हैं, नाटक हो रहे हैं, म्यूजिक की चकलें निकाली जा रही हैं, ये सब फ्राडी पाखंडी, ये सब अगर बगैर तो हमारे जहन्नम के कुंदे बिदती मुशरिक किस्म के लोग हैं। अल्लाह ताला ऐसे शैतानों और ऐसे इबलीसों से अल्लाह इस उम्मत को महफूज रखे, बोलो आमीन। ये वो लोग हैं जो पैसे नोट बरसाए जा रहे हैं जनाबे अली, नोट बरसाए जा रहे हैं, कोई 5 साल का बच्चा ला करके उसके जो है तरस पर पढ़ाई जा रही है, उसकी नजम पढ़वाई जा रही है, गानों के तौर, मैंने भिवंडी के अंदर देखा बॉम्बे में, अल्लाह की कसम, खाने काबा का गिलाफ पूरा खाने काबा बनाकर और हरी हरी पट्टियां, ये नौजवान नौजवान और गानों की जो है फहश गानों की म्यूजिकों पर कव्वालियां गा गा करके खाने काबा के गिलाफ के नीचे डांस कर रहे हैं, औज़ु बिल्लाह। और लड़के ये लौंडे छोटे बड़े बड़े छोकरे औरतें चारों तरफ बैठ खड़ी हुई हैं लाइन लगाए, ये अरके गुलाब रश वो ले ले करके उनके चेहरों पर, खूबसूरत खूबसूरत लड़कियों के चेहरों पर रश कर रहे हैं, देखो ये मिलादुन नबी, ये जश्न मनाया जा रहा है, ये सारी सब अय्याशियत और सारी सब जिनाकारी और बदकारी के वसाइल और जराए हैं, इसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। कल परसों हमारे मुल्कों के अंदर ये तारीख आने वाली है, अगर किसी शैतान ने एक पत्थर फेंक दिया हिंदू मुस्लिम राइट,
हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, कितनी खुने जा। मौलवी तो कार में बैठ के खिसक जाएगा, मौलवी कार में बैठता है, एयर कंडीशन कार में, शीशे बंद, जहां फसाद हुआ वो फौरी तौर पर अपने अड्डे पे पहुंच जाता है। पिकता कौन है? ये आवाम पब्लिक बेगुनाह। लेकिन ये आवाम पब्लिक बेगुनाह नहीं है, ये भी बहुत मूर्ख है, हाँ अय्याश ज़हनियत है, अपने मजे लेने के लिए अपने दीन समझते हैं, इस्लाम समझते हैं, हालांकि ये सब इस्लाम का इससे कोई ताल्लुक और कोई रिश्ता नहीं। इसलिए मेरे अजीजों जरूरत इस बात की है कि आज जो लोग इस तारीख की मुखालफत करते हैं और कहते हैं कि लोगों नबी का बर्थडे ये हराम है, नबी ने बर्थडे नहीं मनाया, रसूल ने अपना बर्थडे जन्मदिन नहीं मनाया, ईद मिलादुन नबी ने, आज उनको कहा जाता है यहूदियों के एजेंट हैं, ये इसराइल के एजेंट हैं, ये अमेरिका के डॉलर के बिकाऊ गुलाम हैं, हाँ अमेरिका ने इन्हें पाला और पोसा है। सयालमून गदन, कल जानेंगे ये मनिल कज्जाबुल अशर, कौन है बदमाश झूठा, कल इन्हें पता चलेगा कि कौन शर पसंद झूठा है, कल कयामत के दिन जब पर्दा उठेगा जब पता चलेगा। अल्लाह ताला हमें ऐसे शर पसंदों से महफूज रखे। अहले हक को हमेशा तैयार रहना चाहिए गालियों के सहने के लिए, और सिर्फ गालियां ही नहीं बल्कि गोलियों के भी सहने के लिए अपने सीनों को खोल कर खड़ा रहना चाहिए, क्योंकि अहले बातिल ने कभी माफ नहीं किया है। जब दलाइल और बराहीन के सामने इनका जोर खत्म होता है तो फिर लाठी और डंडे और गाली और गुलूज ही नहीं बल्कि जनाब अली गोलियों के ऊपर भी आ जाते हैं, बम पर भी आ जाते हैं और मारधाड़ के ऊपर आ जाते हैं। अहले हक को चाहिए कि हरगिज अकीदे से कभी सौदा नहीं हो सकता, अकीदे और मनहज से कभी सौदा, ईमान से सौदा नहीं हो सकता है, कभी भी इससे तनाजुल नहीं हो सकता। डटकर दुनिया के सामने भले जमाना दुश्मन हो जाए, भले लोगों की सलवटें आए पेशानियों पर सलवटें आए, उनकी परवाह किए बगैर तौहीद के मसले को वाज़ह तौर पर बयान करें, शिर्क और बिदात के मसले को वाज़ह तौर पर बयान करें और चीख चीख कर लोगों को बतलाएं कि यह शिर्क है ये बिदात है, इसका ना दलील सबूत कुरान में है ना इसकी दलील सबूत अहादीस में है, ये तमाम सब इस्लाम से खिलाफ चीजें, ताकि उम्मत के हसास तबके के लोग जो जन्नत में जाना चाहते हैं, जिन्हें अल्लाह का खौफ है वो बच सकें, जिनके दिलों में अल्लाह की मोहब्बत है, और जिन्हें जहन्नम मुकद्दर है वो तो जहन्नम में जाएंगे। इन्नका ला तहदी मन हबता वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा, हाँ तुम जिसको चाहो हिदायत देना तुम नहीं दे सकते, अल्लाह जिसको हिदायत देना चाहता है वही हिदायत पे आता है। इसलिए बिदात और खुराफात पर तनकीद की जाए, खुले तौर पर बहस की जाए और बगैर किसी उसके, लोग कहते हैं कि जी ये तौहीद और सुन्नत की बात करके उम्मत के अंदर फूट डालना चाहते हैं, इश्तियाल अंगेज बातें करते हैं, बड़ी सख्त बातें करते हैं, ये लोग मुसलमानों के सामने ये बयान करते हैं कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालियां देते हैं, गुस्ताख हैं और ये हैं, इनकी कतन कोई परवाह ना की जाए, ये कहने हैं बकते हैं बकने दो, ये मरीज हैं, दिलों के मरीज हैं, इनकी तरफ ध्यान ना दी जाए। मेरे अजीजों हकीकत यह है कि आज उम्मत जो मुख्तलिफ टुकड़ियों में बटी हुई है, इसके इंतशार का और इख्तलाफ का एक ही सबब है और इसके इत्तेहाद की भी एक ही बुनियादी वजह है। इफ्तराक और इंतशार का एक सबब यह है कि यह उम्मत की कसीर तादाद बिदात और शिर्क के अंदर मुलव्वस है, बिदात और शिर्क के अंदर मुलव्वस है, इसलिए इसके अंदर इंतशार है। अगर इसके अंदर तौहीद आ जाए, अगर इसके अंदर सुन्नत का जज्बा पैदा हो जाए, अल्लाह की कसम पूरी उम्मत के अंदर इत्तेफाक और इत्तेहाद पैदा हो जाएगा, पूरी उम्मत मुत्तहिद हो सकती है। अगर इसके सीने से शिर्क और बिदअत की गलाजतें साफ हो जाएं, सिर्फ सुन्नत और तौहीद की मोहब्बत आ जाए, मुत्तफिक हो जाएंगे। लेकिन जब तक ये गलाजतें रहेंगी, जब तक ये जरासीम रहेंगे, उम्मत कभी भी मुत्तफिक हो सकती, बोलो हाँ। लाख कलमा पढ़ा लो, लाख नमाज पढ़ा लो, लाख रोजे रखवा लो, सबके करवा लो, हज करवा लो, सब कुछ करवा लो, लाख लपेट करवा लो, एक प्लेटफॉर्म पर जमीयत तहरीकें बना लो, तंजीमें बना लो, कभी ये मुत्तफिक नहीं हो सकते। जब तक बिदात और शिर्क का इनके अंदर ये जरासीम रहेंगे, कौम सीसा पिलाई हुई दीवार उस वक्त बनेगी जब इसके सीनों के अंदर बिदात और खुराफात इनके सीनों से दूर होंगे और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत उनके सीनों के अंदर आएगी। और जहां तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और औलिया कराम से अकीदत और मोहब्बत का ताल्लुक है, तो ये अच्छी तरह मेरे अजीजों जान लेना चाहिए कि ये अकीदत और मोहब्बत उन्हीं खतूत पर और उन्हीं गाइडलाइनों के ऊपर होनी चाहिए जो अल्लाह और उसके रसूल ने हमें बतलाए। खुद साख्ता मोहब्बत का मुजाहरा करना, अपने बनाए हुए अंदाज से मोहब्बत का इजहार करना, ये अल्लाह और उसके रसूल के यहाँ जो है ये काबिल कबूल नहीं है, ये शैतान के आलेकार बनने वाले लोग हैं।
मिलाद के ताल्लुक से बहुत सारी बातें आपने सुनी होंगी, और मैंने अभी बताया कि मिलाद की हकीकत यह है, जमाने से भी इसका ताल्लुक है, जगह का भी ताल्लुक है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिलाद के ताल्लुक से हमारे मुल्कों में जो कुछ भी होता आप सबको मानना। चंद शुबहात और चंद शकूक हैं, चंद इसके वजूहात हैं जिसकी तरफ लोग जो है जिसकी वजह से दलील देते हैं कि जनाब हम मिलाद इस वजह से मनाते हैं, हम मिलाद इस वजह से मनाते हैं। अव्वलन ये बात अच्छी तरह से हमें और आपको समझ लेनी चाहिए कि इसका सबूत ना कुरान में है ना हदीस में, और ना ही सलफ से साबित है, ना ही किसी इमाम से साबित है, ना किसी मुहद्दिस से साबित है। ये पैदावार कब की है, ये अल्लामा सुयूती रहमतुल्लाह अलैह उनकी किताब, अल्लामा सुयूती ने अपनी किताब अलहावी में यह बात जिक्र की है कि यह सातवीं सदी की पैदावार है। किस सदी की? सातवीं सदी की यह पैदावार है। एक शख्स, एक बादशाह था जिसका नाम था अल मलिकुल मुजफ्फर, इसका नाम था, जो जिसने इस बिदात को ईजाद किया, और उस दौर का एक अबुल खत्ताब बिन दहिया मुहद्दिस, अपने आप को कहलाने वाला झूठा मुहद्दिस था, उसने एक किताब लिखी अत-तनवीर फी मौलिदिल बशीर नज़ीर, ये किताब लिखी अरबी जुबान में और मलिकुल मुजफ्फर को की खिदमत में पेश किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत के मौजू पर यह बड़ी बेमिसाल किताब है। तो उसने जब देखा तो उसने 1000 की दीनार की सोने के दीनार की दीना सोने के दीनार एक की थैली उसे बतौर इनाम उसने पेश की। इसने जब इस मिलादुन नबी को ईजाद किया सातवीं सदी हिजरी में, तो उसका तरीकेकार क्या था, उसने किस तरह से उसको मनाना मनाया, वो भी आपसे बात फरमाएं। अल्लामा सुयूती रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब में इस हकीकत को लिखा है कि वो उसने बहुत बड़ा मैदान में खैमा लगवाया, हजारों लोगों को, अपने मुल्क और सल्तनत के लोगों को उसके अंदर जमा किया। अब आप देखें कि क्या क्या खाने का इंतजाम हुआ, तकरीबन 5000 बकरे जबह करवाकर उन्हें कोयलों के ऊपर भुनाया गया। कितने? उस जमाने में सातवीं सदी हिजरी में, आप 16वीं 15वीं सदी हिजरी में, 800 बरस हो गए, 5000 बकरे कोयलों के ऊपर खेमे के सामने भुनवाए गए, 10000 मुर्गियां जबह करवाकर उन्हें दस्तरखान पर सजाया गया, और तकरीबन 100 घोड़े जबह करवाए गए। कितने? 100 घोड़े जबह करवाकर, और इसी तरह से एक मीठा होता है 1000 तकरीबन, एक मियत अल्फ तकरीबन 1,00,000 जुबैदी बनाई गई और लोगों के सामने पेश की गई, और इसी तरह से 30,000 हलवे के की सीनियां तैयार की गई, और बाकायदे जो है रात से लेकर सुबह तक फजर तक बाकायदे सूफियों को और बड़े बड़े लोगों को जमा किया गया, और दरवेश आए, नाचने वालों के साथ रक्स शुरू हुआ, कव्वालियां शुरू हुई और दुफ बजाए गए और गाने और बजाने की चीजें, और बादशाह भी उनके साथ झूमना और नाचना उसने शुरू किया, और इस तरह ये मंजर जो बातिल हफला था, जलसा था, इस तरह फजर तक ये चलता रहा और नाचने गाने वाले चलते रहे, और नाम दिया गया इसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत का जश्न, जश्न ईद मिलादुन नबी, इसको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से इसको मंसूब किया गया। ये इसकी तारीख की इब्तदाई तारीख है, इसे कोई माइकल आर इनकार नहीं कर सकता। ये जो मिलाद मनाने वाले हैं इनसे भी पूछो तो ये भी यही बताएंगे, ऐसा नहीं कि हमने ये हमारे बाप की तारीख नहीं है, ना हमने अपने घर से इस तारीख को मुरतब किया है। अल्लामा सुयूती रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब अलहावी के अंदर इस वाकये को मुकम्मल तौर पर जिक्र किया है। अगर कोई शख्स ये कहता है कि जनाब अली हम मिलाद मनाते हैं, चलो हम नाच गाने नहीं करते, कव्वालियां नहीं करते, ये नहीं करते, वो करते, हम तो सिर्फ कुरान पढ़ते हैं, हदीस पढ़ते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत बयान करते हैं, मौलवी साहब आते हैं मौलूद पढ़ के चले जाते हैं, फिर मिठाई उठाई तकसीम हो जाती है, तो ये कम अज कम चलो ये बिदात सही, लेकिन ये जो कुरान पढ़ा जा रहा है, ये जो कुछ हो रहा है, इसके ऊपर तो हमें अजर तो मिलेगा ना, हमें तो कम अज कम सवाब मिलेगा। ये कह सकता है कोई आदमी, इतराज कर सकता है, एक शुबा पैदा हो सकता है कि हम कुरान पढ़ रहे हैं, कम से कम हम हदीस पढ़ रहे हैं, अल्लाह के नबी का जिक्र कर रहे हैं, सीरत नबी का जिक्र कर रहे हैं, तो आखिर हम इस पे गुनाहगार कैसे हो गए, हमें तो सवाब मिलना चाहिए, वो मिलेगा ही, हमें अल्लाह देगा, क्योंकि ये नेकी के काम है। लोगों को हम बुला रहे हैं, खाना खिला रहे हैं, पानी पिला रहे हैं, तो ये खाना खिलाना पानी पिलाना अच्छी चीज है, तो इसमें हमें गुनाह कैसे मिलेगा।
एक सवाल, एक शुभा है, मैं आपसे पूछूं कि आप ये बताएं कि अगर कोई आदमी नमाज बिला वक्त पढ़े, मसलन ये ऐशा का वक्त है, इसमें फजर की नमाज पढ़े, उसकी नमाज हो जाएगी? क्यों नहीं होगी? अजान दे रहा है, कुरान पढ़ रहा है, रुकू कर रहा है, सजदे कर रहा है, आप कहोगे नहीं होगी, है कि नहीं? खाने काबा का तवाफ हमारे ऊपर, हम जब जाएं तो वहां पे खाने काबा का तवाफ करें, हज में हमारे ऊपर फर्ज है, वाजिब रुकने, लेकिन हम हज के अलावा, हम हज कर हज का जो मौसम है उसके अलावा दूसरे टाइम में हम जा करके खाने काबा का तवाफ करें, सही करें, मिना जाएं, अरफात जाएं, मुजदलफा जाएं, आप बताएं हमारा, और आकर के कहें जी हमने तो हज के पूरे अमाल कर लिए, हमारा हज हो गया, हज होगा उसका? बोलो नहीं होगा। क्यों? इसलिए कि आप कहोगे तेरा अमल सही है, तवाफ किया सही है, सही किया सही है, मिना गया सही है, कुर्बानी किया सही है, अरफात गया, सब कुछ सही है, लेकिन ये बेटाइम है। क्या है ये? हज का वक्त नहीं था, हज का मौसम नहीं था, हज की तारीख नहीं थी, हज का डेट नहीं था, इसलिए ये तूने बेमौसम किया है, इसलिए ये अमाल क्या है, इसके ऊपर न कोई सवाब, तुम्हें कोई सवाब की उम्मीद इससे नहीं करनी चाहिए, और ना ही तुम्हारा यह फरीजा अदा हुआ, ना ही तुम्हारा को, अगर तुमने जान बूझ करके ऐसा किया है कि नहीं नहीं हमारा हज हो गया, तो नऊज बिल्ला तुम काफिर भी हो सकते हो, क्योंकि अल्लाह और उसके रसूल ने हज के टाइम मुकर्रर किए हैं, वक्त मुकर्रर किए। इसी तरह सफा मरवा के अलावा कहीं कोई जाकर के दूसरी गली का सही करके आ जाए और वैसे ही सही करे जैसे कि सफा मरवा की सही की जाती है और कहे जनाब हमने तो सही कर ली, आप कहोगे उसकी सही सही है? नहीं। क्यों? इसलिए कि अल्लाह और उसके रसूल ने जिस मकाम की सही की इजाजत दी है, तुमने उस मकाम की सही नहीं करी, इसलिए तुम्हारी सही दुरुस्त। चले तुम खाने काबा के अंदर दौड़ धूप लो, अगर तुमने उस मकाम के अंदर जो सही की जगह बनी हुई है अगर वहां सही नहीं करी तो तुम्हारी सही दुरुस्त नहीं होगी। तो इसी तरह से मेरे अजीजों, जिस तरह से अभी आपने बताया कि खाने काबा के इर्द गिर्द अगर कोई तवाफ ना करे, किसी घर का तवाफ कर ले तो उसका तवाफ हो जाएगा? नहीं होगा। तो जिस तरह से ये तमाम नेकियों के आमाल बगैर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, अल्लाह और उसके रसूल के तालीम के खिलाफ अगर कोई शख्स करता है और उसके ऊपर कोई उसको अजर और सवाब नहीं मिलता, इसी तरह से ये तमाम आमाल अल्लाह और उसके रसूल की तालीम के खिलाफ किए जाएंगे तो उसका सवाब और अजर बोलो नहीं मिलेगा। चाहे तुम एक नहीं 10 कुरान मौलूम मिलादुन नबी के नाम पर खत्म करो, चाहे तुम कुछ भी करो, उसका कोई सवाब और अजर तुमको नहीं मिलने वाला है। क्यों? इसलिए कि अल्लाह और उसके रसूल ने इस तरह अपनी इबादत, अल्लाह ने अपनी इबादत करने का ये तरीका नहीं बताया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरीके से अल्लाह को राजी और खुश नहीं किया। तो जिस तरह बगैर औकात मुकर्रा के और बगैर किसी उसके आप ये अमाल करके अजर और सवाब के मुस्तहिक नहीं हो सकते, इसी तरह से मेरे अजीजों ये तमाम सब चीजें कर करके भी आप सवाब का की उम्मीद न रखें। क्यों? इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मन अहदथा फी अमरिना हादा मा लैसा मिन्हु फहुवा रद्दुन, हमारे लाए हुए इस दीन में जिसने किसी नई बात का इजाफा किया फहुवा रद्दुन तो वो मरदूद है। वो क्या है? चाहे आप 1,00,000 कुरान पढ़ें चाहे 10,00,000 कुरान पढ़ें, अगर उस सुन्नत के मुताबिक नहीं है तो उसका कोई फायदा आपको। आइए मिलाद मनाने के चंद जो शुभात हैं मोटे मोटे मुख्तसर तौर पर आपके सामने, आपकी खिदमत में मैं मुख्तसरन रखूं और उनका रद्द भी आपकी खिदमत में रखूं ताकि मैं अपने मौजू को ख़त्म करूँ। 5 अजीम शुभात हैं जिन जो कि इनके यहाँ पाए जाते हैं और जिस बेस पर मीलादुन्नबी मनाई जाती है। हालांकि जब इसकी इब्तिदा हुई, स्टार्टिंग हुई, तो इसकी कोई दलील उलील नहीं थी, जज्बाती तौर पर लोगों ने मनाया तो हम भी मना रहे हैं। बाद में जब मनाते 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 कहते ना कि एक आदमी अगर खुद झूठ बोला हो और उस झूठ को 10 दफा अगर वो 10 दफा दोहरा ले और 10 दफा 10 जगहों पे बयान कर दे तो झूठ बोलने वाले को भी, जिसने खुद बनाया है उसको भी शक हो जाता है कि ये झूठ है या सही सच, वो खुद उसके ऊपर यकीन हो जाता है कि जो मैं बोल रहा हूं सही बोल रहा हूं। ऐसे ही ये गलत बात को जब फैला दी गई तो अब उसके लिए दलाइल और बराहीन, जब मुकाबला हुआ कि नहीं नहीं ये तो शिर्क है, ये बिदअत है, तो अब शैतान ने कहा नहीं, अब इसके लिए दलाइल ढूंढना जरूरी, अब इसके लिए दलाइल और सबूत कहां से मिले? अब वो कुरान करीम को, इसको उसको उन्होंने पलट सलट करके और इधर उधर से कहां का ईंट कहां का तोड़ा, भानमती से रिश्ता जोड़ा, कहां की बात कहां से मिला करके दलील के तौर पर पेश की जाती है। मैं आपको 2-4 दलीलें देता हूं और उसके बाद उसकी रद्द भी आपकी खिदमत में रखता हूं। नंबर 1, एक शुबहा यह पेश किया जाता है कि जनाबे अली,
हम जो मिलादुन नबी बनाते हैं इसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हसब और नसब को सुनते हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ और तौसीफ ही होती है और इसमें और कुछ नहीं होता है, इसलिए ये गलत तो नहीं है। नंबर एक। नंबर दो, कहा जाता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की खुशी होती है, चूंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए इसलिए हम इस खुशी में ये जश्न मनाते हैं, क्योंकि इससे नबी की मोहब्बत का इजहार होता है और नबी से मोहब्बत ये ईमान के अंदर कमाल पैदा होता है, ईमान के अंदर ज्यादती पैदा होती है। नबी से मोहब्बत करने का हमको हुक्म दिया गया है, तो ये मोहब्बत रसूल के इजहार का एक तरीका है। नंबर तीन, तीसरी बात कहते हैं कि जनाब अली हम इसमें खाना पानी खिलाते हैं और खाना पानी खिलाते और पिलाते हैं तो इसमें अल्लाह और उसके रसूल ने बड़ा अजर रखा है, तो हमें अजर और सवाब की उम्मीद से ये करते हैं। चौथा शुबहा यह पेश किया जाता है कि चूंकि अल्लाह के अल्लाह का जिक्र इसके अंदर होता है और कुरान पढ़ा जाता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर दरूद पढ़ी जाती है, इसलिए यह बड़ी मुकद्दस और मुबारक मजलिस होती है, इसलिए हम इसको करते हैं और इसमें हमें अजर और सवाब मिलेगा। ये पांच इल्लत और पांच असबाब हैं, शुबहात हैं, जिनकी वजह से खास तौर से मोटे मोटे जो ये पेश कर करके लोगों को दलीलों के तौर पर पेश किया जाता। आइए अब इनका रद्द देखिए। जहां तक मेरे अजीजों, नंबर एक, कि जब यह कहा जाता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की के आदात, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हसब और नसब को हम इसमें सुनते हैं, मौलाना को बुला करके साल में एक दफा हम सुनते हैं और हमें इससे फायदा होता है, तो मैं अर्ज ये करूंगा, इसका जवाब यह है कि जहां तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की यादगार का मसला है, मेरे अजीजों, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद का मसला है कि हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद आती है इसलिए हम इसको मनाते हैं, मैं ये समझता हूं कि एक बेगैरत कोई, मैं समझता हूं कि ईमानदार आदमी ऐसी बात नहीं कर सकता। क्यों? इसलिए कि एक मोमिन आदमी जो वाकई मुसलमान है उसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम साल में एक ही दफा याद आएंगे। बोलो, अगर वो मोमिन है तो साल में एक ही दफा याद आएंगे। मैं तो कहता हूं अल्लाह अकबर, एक मोमिन आदमी रोजाना अल्लाह एक दफा नहीं, कदम कदम पर अपने नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद करता है, वो भूल ही नहीं सकता। सुबह से लेकर शाम तक पांच वक्त की नमाजें पढ़ता है, जहां अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह की सदाएं गूंजती हैं वहीं अशहदु अन्ना मोहम्मद रसूलुल्लाह आवाज आती है, पांच टाइम इकामत कहता है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मोहम्मद रसूलुल्लाह, याद आई अल्लाह के नबी की, नमाज के लिए खड़ा होता है, अल्लाह ने कहा वाकिमुस्सलात, नमाज को कायम करो, अल्लाह कैसे नमाज को कायम करें, अब हमको पता नहीं नमाज को कैसे कायम करें, अल्लाह के हबीब याद आते हैं, हमारे नबी याद आते हैं कि नमाज के लिए जरूरी है कि पहले वजू बनाओ, बगैर वजू के तुम्हारी नमाज नहीं होगी, अब वजू कैसे बनाएं, हमारे नबी याद आते हैं कि अब कैसे करें, अल्लाह के नबी ने फरमाया वजू से पहले अपने दिल के अंदर इरादा करो, कसद करो तहारत का और पाकी का, याद आए हमारे नबी की नहीं आए, अल्लाह के नबी याद आए कि अब क्या करें, अल्लाह के नबी ने फरमाया अब जब तुमने कसद और इरादा कर लिया तो बिस्मिल्लाह कहो, याद आए हमारे नबी की नहीं आए, हमने बिस्मिल्लाह कह लिया है अल्लाह अब क्या करें, अल्लाह के नबी याद आए, अल्लाह के नबी ने फरमाया अब अपने दोनों हाथों को कलाइयों तक धो और तीन मरतबा धो, एक दफा फर्ज है, दो दफा सुन्नत, तीन दफा भी सुन्नत है, अब हम दोनों कलाइयों को हमने धुल लिया अब क्या करें, अल्लाह के नबी याद आए, अब अल्लाह के नबी फरमाने लगे अब कुल्ली करो, तीन दफा कुल्ली करो, मिसवाक कर लो तो और बेहतर है, अब अल्लाह के नबी आप कुल्ली कर लिया अब क्या करें, नाक में पानी डालो, फिर उसके बाद छिगनियों को अपने नाकों में डाल करके उसको साफ करो बाएं हाथ से, अल्लाह के नबी याद आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, बोलो, कदम कदम पर एक मोमिन को अल्लाह के नबी याद आ रहे हैं, अब क्या करें, कुल्ली कर ली, नाक में पानी डाल लिया, अब अपने चेहरे को मुकम्मल तरीके से धुलो, देखो दाढ़ियों में भी ख्याल कर लो, दाढ़ियां घनी हैं, देहरियों में पूरा जहां से पेशानी के बाल उगते हैं कानों की लौ से लेकर के पूरी दाढ़ियों को पानी से तीन दफा धुलो, अल्लाह के नबी याद आए कि नहीं आए, अब उसके बाद क्या करें, अल्लाह के नबी ने फरमाया दाहिने हाथ को कोहनियों समेत धुलो, अल्लाह के नबी याद आए कि नहीं आए, बाएं हाथ को कोहनियों समेत धुलो, फिर उसके बाद सर का मसा करो, सर का मसा अपने अगले सर से लेकर के पीछे तक हाथ को ले जाओ, फिर पीछे से अपने हाथ को पलटाओ, अल्लाह के नबी याद आए कि नहीं आए, फिर कानों का मसा करो, कहां कहां हमने वजू मुकम्मल कर लिया अब क्या करें, अब कहां नमाज, कैसे नमाज पढ़े, अपना रुख किबले की तरफ करो, गैर किबला की तरफ रुख करोगे तुम्हारी नमाज, अल्लाह ने तो सिर्फ नमाज पढ़ने का हुक्म दिया, तरीका कौन बता रहा है, सलीका कौन बता रहा है, अल्लाह की इबादतों बंदगी का ढंग कौन बस सिखा रहा है, हमारे और आपके प्यारे नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह कदम कदम पर
हमें भूख लगती है, हम खाने की ख्वाहिश करते हैं, हमने कहा खाना लाया जाए, खाना हमारे सामने रखा गया, कहा गया अब बिस्मिल्लाह करके खाने के अंदर हाथ डालो, हम खाना खा रहे हैं बिस्मिल्लाह करके, अब कैसे किस हाथ से खाएं, बाएं हाथ से खाएं कि दाहिने हाथ से खाएं, अल्लाह के नबी की सुन्नत याद आई, अल्लाह के नबी याद आए, नहीं नहीं खाना बाएं हाथ से ना खाना, खाना हमेशा किससे खाना, दाहिने हाथ से खाना। अल्लाह, खाना खा लिया, प्लेट चाट लिया, आप क्या करें, अल्हम्दुलिल्लाह कहो, कहां कहां सोने चले तो अल्लाह के नबी, जागने उठे तो अल्लाह के नबी, सोने हमारे यहां क्या कहते हैं, हमारे यहां एक शेर, हमारी माएं अपने बच्चों को लोरियों की शक्ल में दोहराती हैं और पढ़ती हैं, क्या पढ़ती हैं याद है आपको, मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते, खुले आंख सल्ले अला कहते कहते, बड़ी मोहब्बत से पढ़ती बच्चों को लोरियां सुनाती, याद है आप, सुना है कभी आपने, सुना होगा, नहीं सुना होगा, खैर हम सुनते थे, मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते, सोने के लिए या मुस्तफा कहने के लिए, ये भी शिर्क है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोने के लिए क्या हमें दुआ बतलाई है, बोलो, ये देखो शैतान ने कैसा पासा बदल दिया है, वो दुआ जो नबी ने सिखलाई वो नहीं जो प्यार और मोहब्बत से अपनी तरफ से गढ़ ली गई, उसको या मुस्तफा कहकर नींद आ जाए, अस्तगफिरुल्लाह। सोने के वक्त सोने चले तो सोने के वक्त की वो दुआ याद आई, कैसे सोएं, दाहिने करवट सोएं, बाएं करवट सोएं, चित सोएं, हमारे नबी की सुन्नत याद आ रही है कि अल्लाह के नबी पहले दाहिने करवट सोते थे, फिर बाएं करवट सोते थे, फिर आप चित सोते थे, फिर दाहिने करवट सो जाया करते थे। हम मस्जिद के अंदर जाते हैं, हम पहले दाहिना पैर डालें या बायां पैर डालें, हमारे नबी की हदीस याद आती है, सुन्नत याद आती है, अल्लाह के नबी ने फरमाया मस्जिद के अंदर जाओ तो दाहिना पैर पहले डालो फिर बायां पैर डालो, जब निकलना हो तो पहले बायां पैर निकालो फिर दाहिना पैर निकालो। हमाम जाएं तो वहां दुआ याद आती है, हर हर कदम पर। एक मोमिन को रोज आना, एक दफा नहीं, दो दफा नहीं, दस दफा नहीं, हजार दफा अपने नबी की सुन्नत, अपने नबी की तारीफ, अपने नबी का जिक्र होता है कि नहीं होता, बोलो। तो फिर तुमने साल में एक दफा मनाने के लिए जश्न मनाने की क्या जरूरत है, यहां तो हम हमेशा अल्लाह के नबी को याद करते हैं। अब यहां मुझे कहने दिया जाए, जो नबी को जिंदगी भर भूले रहते हैं सालों भर, उन्हें साल में एक दफा नबी याद आते हैं, जो हकीकी नबी से मोहब्बत करने वाले होते हैं उन्हें कदम कदम पर रोजाना अल्लाह के नबी याद आते हैं, कौन सबसे बड़ा है, बोलो। मोहब्बत रसूल का इजहार करने वाला आशिक रसूल और कौन हो सकता है, आज उसी को कहा जाता है ये गद्दारे मुस्तफा है, ये गद्दारे रसूल हैं, जो कदम कदम पर अपने नबी की सुन्नतों को जिंदा कर रहा हो, कदम कदम पर अपने नबी की सुन्नतों को अपनी पेशानियों का झूमर बनाया हो, वो गद्दारे रसूल है। और जो साल में एक दफा खाने पीने के लिए मिठाई माडे और हलवे माडे के लिए मौलवी को बुढ़ा करके अलम गलम रिवायतें और ज़ईफ और घड़ी भी बातें सुनता है, वो बहुत बड़ा मोहब्बत रसूल है। अस्तगफिरुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, आखिरत का नाम जुनू रख दिया, जुनू का आखिरत, जो चाहे आपका हुस्ने करिश्मा साज करे, उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। इसलिए मेरे अजीजों, होश के नाखून लिया जाए, ये कहना कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाज आदात मुबारक सुनते हैं, यहां तो हम शब रोज अल्लाह के नबी के आदात मुबारक को अपने दिमागों में रखकर हम उनके मुताबिक अमल करते हैं, ये एक रद, ये अब उस शुबे का एक जवाब है। समझ में बात आई कि नहीं आई? दूसरा कि हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश की खुशी में ईद मिलादुन्नबी का जश्न मनाते हैं, पैदाइश की खुशी में ईद मिलादुन्नबी का हम जश्न मनाते हैं। मेरे अजीजों, पहली बात के ताल्लुक से एक बात मैं और आपको बतलाता चलूं, हर मुसलमान के लिए जरूरी है कि अपने नबी की सीरत तैयबा को पढ़े और अपने नबी की सीरत तैयबा का मुताला करे। अर्रहिकुल मख्तूम, बड़ी अजीम किताब, पूरे वर्ल्ड में सीरत के मौजू पर उर्दू जुबान में, अरबी में लिखी गई, उर्दू में तर्जमा किया गया, मौलाना आसिफुर रहमान रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने लिखी है, उसका मुताला करो, बड़ी प्यारी किताब है, मुख्तसर, बड़ी प्यारी जामे किताब है, और पहला नंबर उसने सीरत में हासिल किया। ये भी अल्लाह रब्बुल इज्जत का फजल और उसका एहसान है कि जब सीरत नबी पर एक सेमिनार हुआ और उसमें ऐलान किया गया कि दुनिया के अंदर जो भी जिस भी जुबान में सीरत अच्छी लिखेगा उसे इनाम दिया जाएगा, तो एक अल्लाह ताला ने एक ऐसे हिंदी शख्स को तौफीक अता फरमाई जिसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा पर अरबी जुबान में सीरत तैयबा लिख करके उसने अवार्ड हासिल किया पूरी दुनिया के अंदर, जबकि अरबों में लिखा लेकिन उनकी किताबें उनसे कम तर रही। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत का फजल है। तो ये कहने का मतलब यह है कि उसको पढ़ा जाए, नबी की नसब हसब, आपकी कितनी बीवियां, आपके कितने बच्चे, यह हर मुसलमान के लिए जरूरी है कि इसको हमेशा याद रखे, हमेशा इसको पढ़े और समझे, ताकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कदम कदम पर आपकी सीरत मुबारका को अपनी जिंदगी का महवर बना ले। यह हर मुसलमान के लिए जरूरी है। जहां तक
कि हम ऐलान करते हैं कि आज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए, उस खुशी में हम जो है ये जश्न ईद मिलादुन नबी मनाते हैं, तो सवाल ये पैदा होता है कि या तो नबी की विलादत पैदाइश पर खुशी होती है, इस पर या खुशी मनाई जाए, या जिस दिन नबी पैदा हुए उस दिन खुशी मनाई जाए, दिन के लिए खुशी मनाए, जिस दिन पैदा हुए उस दिन खुशी मनाई जाए, या नबी की विलादत पर खुशी मनाई जाए। बोलो, दो चीजें, एक तो यह है कि नबी पैदा हुए, रसूल आ गए, उस पर खुशियां हैं, एक यह है जिस दिन आए उस दिन की खुशियां। तो आप रसूल की पैदाइश, रसूल की खुशी में खुशियां मना रहे हैं आने पर, या उस दिन की खुशी में, उस दिन के आने पर खुशियां मना रहे हैं? नहीं समझ में बात आई? बोलो, समझ बात नहीं आई? एक है दिन, जिस दिन पैदा हुए उस दिन के आने पर खुशियां मनाना, और एक यह है कि वो शख्सियत आ गई, वो रसूल आ गया, उस रसूल की आमद पर खुशी मनाना। बोलो, दोनों में फर्क है कि नहीं फर्क है? दोनों में जमीन आसमान का फर्क है। अगर रसूल की आमद की खुशी है तो फिर रोजाना खुशियां ही खुशियां हैं, क्यों? हमारे रसूल आ गए, हमारे रसूल आए, हमारे रसूल ने हमें दीन दिया, मुकम्मल अल्लाह की मारिफत दी, अल्लाह के उसके लिए किसी वक्त और किसी टाइम के मखसूस करने की जरूरत, बोलो, हमेशा हम खुश हैं। हमारे नबी पैदा हुए, हमारे नबी आए, हम हमेशा अल्लाह के नबी के ऊपर खुश हैं, और अल्लाह के नबी ने हमें तालीम दी, हम उनके लिए हमेशा दरूद व सलाम के नजराने पेश करते हैं। हम उसके लिए कोई मखसूस टाइम पर ही अल्लाह के नबी को नहीं याद करते कि अल्लाह के नबी जिस दिन आए उस दिन खुशी मनाई जाए। हम तो अल्लाह के नबी की आमद की खुशी में हमेशा खुश हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, हम हमेशा अल्लाह के नबी के ऊपर दरूद भेजते। इसलिए अब रहा मसला दिन का, कि अगर तुम दिन के ऊपर खुशी मनाते हो, अल्लाह के रसूल की आमद पर तो हर मोमिन रोजाना खुशी मनाता है, हमेशा दुरूद पढ़ता है, अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह हमेशा कहता है, अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व आली मुहम्मद हमेशा पढ़ता है, पढ़ता कि नहीं पढ़ता? अल्लाह के नबी की खुशी की आमद। रहा दिन का मसला, तो सवाल यह पैदा होता है, अगर आप यह कहते हैं कि 12 रबीउल अव्वल की तारीख को अल्लाह के नबी पैदा हुए, और अगर यह तारीख सही मान ली जाए तो यह भी मुकम्मल और बिना किसी इख्तलाफ के यह भी बात सही है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबीउल अव्वल को वफात भी पाए हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबीउल अव्वल को वफात भी पाए हैं। अब कोई भी अकलमंद आदमी जिस दिन उसकी मां मरी हो उस दिन जश्न ईद करेगा? बोलो, आप हम किसी की भी मां, अगर महबूब उसकी प्यारी मां मरी हो उस दिन वो जश्न नहीं करेगा? तुमने अल्लाह के नबी को इतना आसान समझ लिया कि अल्लाह के नबी जिस दिन इंतकाल फरमाए, जिस दिन वफात पाए उसी दिन तुमने कह दी जश्न भी मना रहे हो, और आज से 25 साल पहले 20 साल पहले ये ईद मिलादुन नबी का जिक्र भी नहीं था, 12 वफात सब मनाते थे। क्या कहते थे? 12 वफात है। क्या है वफात माने क्या होता है? बोलो, ये बात समझ में नहीं आती, 12 वफात भी है और अल्लाह के नबी जिंदा भी है। एक लम्हे के लिए आई थी उन्हें भी मौत, फिर हमेशा के लिए उनकी मौत मर गई, हाउज़बिल्ला। 12 वफात भी है और जश्न ईद मिलादुन नबी मनाया जा रहा है, थर्रे पिए जा रहे हैं, पेप्सी पी जा रही है, जश्न मनाए जा रहे हैं, नाच और कव्वालियां और भंगड़े गाए जा रहे हैं, अल्लाह के नबी की वफात। और जिसको अल्लाह के नबी की वफात का हाल मालूम करना हो, वह सहाबे कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन से मालूम करे कि सहाबा कहते हैं कि जिंदगी के अंदर अगर तुम्हारे ऊपर कभी कोई मुसीबत आए, और कितनी बड़ी मुसीबत हो, तुम नबी की वफात को याद कर लो, तुम्हारी मुसीबत आसान हो जाएगी। अल्लाह के नबी की वफात की मुसीबत, हज़रत फातिमतुज़्ज़हरा कहती हैं कि अगर हमारे ऊपर पहाड़ हमारे सीनों के ऊपर टूट पड़े, हमें उतना गम नहीं है जितना गम अपने नबी की वफात पर, और जो है अल्लाह के नबी की इस दुनिया से रहलत के ऊपर हमें उतना गम हुआ है। तो ये सहाबे कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम जिनके नजदीक सबसे बड़ी मुसीबत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात थी, वो मना रहे हैं, वो गमगीन हैं, और आज ये इंसान नबी की विलादत का नाम लेकर के मौलवी शैतान ये जो है हलवे और माढ़े खाने के चक्कर में, लोगों की जेबें नजराने वसूल के चक्कर में 12 रबीउल अव्वल की ईद मिलादुन्नबी मना रहा है। रहा मसला चौथा, खाना पानी खिलाने का, तो मेरे अजीजों खाना पानी खिलाने का आप जानते हैं कि हमेशा खाना पानी खिलाने का जो सवाब, आप रोजाना 10 आदमी को बुला करके खिलाए पिलाए, इसके लिए साल में एक ही दफा आपको याद आता है कि गरीब भूखे मर रहे हैं, नंगे बेचारे गरीब नंगे घूम रहे हैं,
सिर्फ 12 रुपए और को याद आती है, हमेशा नहीं खाना खिलाना चाहिए। इसका हुक्म तो ये हमेशा खाना पानी खिलाओ, इसके लिए क्या जरूरत है कि आप उस दिन खाना खिलाएं? और अल्लाह के नबी की आमद की खुशी है तो रोजाना खिलाओ पिलाओ, उस दिन की ही क्यों आप खुशियां मना रहे हैं? अस्तगफिरुल्लाह। इसी तरह से जहां तक जिक्र और अज़कार का पांचवा शुबहा जो कहा जाता है कि हम जो है अल्लाह के नबी का जिक्र करते हैं और ये है वो है, इसमें कुरान पढ़ा जाता है, ये किया जाता है, तो ये तमाम सब चीज़ें मेरे अजीजों मेरे दोस्तों ये भी अल्लाह के नबी का जिक्र हमेशा होता है और होता रहेगा। अब पूरी दुनिया के अंदर वरफ़ाना लका ज़िक्रक का झंडा लहराता रहेगा, हर लम्हे हर पल हर साथ हमारे नबी का जिक्र, जहाँ जहाँ अल्लाह का जिक्र होता है, रब्बुल आलमीन का जिक्र होता है, वहाँ वहाँ रहमतुल आलमीन हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र होता है। पूरी दुनिया में मुसलमान इस वक्त रह रहे हैं, बस रहे हैं, कोई मिनट कोई लम्हा खाली नहीं है जो अजान से खाली हो। जगह जगह इस वक्त भी अजानें कहीं हो रही हैं, कहीं इकामत हो रही है, कहीं जमात खड़ी की जा रही है, हर जगह अल्लाह के नबी के ऊपर हमेशा अल्लाह का हमद हो सना और अल्लाह के नबी का जिक्र हो रहा है। हमें और आपको ये इसका पाबंद बनाया गया है कि हम उस तर्ज और उस तरीके पर अल्लाह के नबी को याद करें जिस तर्ज और तरीके पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें छोड़ा है। और इस तालुक से ये पांच शुबहात थे जिनके बारे में मैंने कुछ बातें आपको बताई हैं। इस तालुक से और भी बहुत सारी जो है बातें बयान की जाती हैं और जिसके तालुक से हम नहीं समझते कि वो इतनी अहम और इतनी बड़ी चीज़ें हों। तब रहा कि एक दो दलीलें हदीस और से कहते हैं कि चूंकि हम ईद मिलादुन्नबी इसलिए मनाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जी दो रोज़े हफ्ते में रखते थे, एक पीर को रखते थे, एक जुमेरात को रखते थे। आपसे पूछा गया अल्लाह के नबी आप पीर को रोज़ा क्यों रखते हैं, तो अल्लाह के नबी ने फरमाया फअम्मा यौम अल-इस्नैन फइन्नहु यौमुन उलिदतु फीही वबुइस्तु फीही। मैं पीर को रोजा इसलिए रखता हूं कि उसी दिन मैं पैदा हुआ और उसी दिन हमारी मैं मबूज भी हुआ, यानी मुझे नबी उसी दिन बनाया गया और उसी पीर के दिन मैं पैदा भी हुआ हूं। वअम्मा यौम अल-खमीस फइन्नहु यौमुन रहा जुमेरात का दिन तो तुरदु फीहिल आमालु अल्लाह अज़्ज़ा वजल, तो हम जुमेरात को रोज़ा इसलिए रखते हैं कि जुमेरात के दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खिदमत में बंदों के आमाल पेश किए जाते हैं। जुमेरात के दिन बंदों के आमाल पेश किए जाते हैं। फाना उहिब्बु अन युअरद अमली अला रब्बी वा अना सौइमुन, तो मुझे अच्छा लगता है कि मैं अल्लाह के सामने मेरे आमाल इस हालत में जाएं कि मैं रोजे से रहूं, इसलिए मैं जुमेरात को रोजा रखता हूं। तो कहते हैं कि अल्लाह के नबी पीर को रोजा रखते थे, खुशी थी, आपकी बेसत हुई और आप पैदा हुए, इस खुशी में आप रखते थे, तो हम भी अल्लाह के नबी का जश्न मना रहे हैं। ये देखें कहां उल्टा, हमने कहा अच्छा तो फिर अल्लाह के नबी ने अपनी पैदाइश के शुक्रिया में रोजा रखा है, रखा कि नहीं रखा, तो आप भी अल्लाह के नबी की पैदाइश की शुक्रिया में रोजा रखें। पूछो इन मौलवियों से, ईद मिलादुन्नबी मनाने वालों से, पीर को रोजा रखते हैं, 12 रबीउल अव्वल को रोजा नहीं रखते, चाहे कि पीर को रोजा रखें। अगर ये रोजा रखें तो ये हलवे माटे हजम कहां होंगे, ये मुर्ग मुसल्लम और बिरयानियां और ये जनाबे अली जर्दे और पुलाव जाएंगे कहां, किसके जहन्नम में घुसेंगे? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर अल्लाह की बेहतरीन इबादत करने वाला कोई दुनिया में पैदा हुआ है? और वो तरीका जो अल्लाह के नबी ने बतलाया है उस तरीके से बेहतर किसी का तरीका हो सकता है? तो अल्लाह के रसूल पीर को पैदा हुए, आप फरमा रहे हैं कि मैं पीर को इसलिए रोजा रखता हूं कि मुझे नबी बनाया गया पीर को और मैं पैदा हुआ पीर को, मैं अल्लाह के शुक्र में रोजा रखता हूं। तो ऐ मेरी उम्मत के लोगों, तुम भी इसी शुक्रिया में बोलो रोजा रखो, यह है तरीका मोहब्बत के इजहार का। लेकिन जालिम उस दिन रोजा नहीं रखते, जालिम उस दिन रोजा अपनी मर्जी से इजहार मोहब्बत का तरीका, वही बेटी का बीवी से जो जिस तरह का इजहार मोहब्बत का तरीका वो बेटी से कर रहा है, बेटी से जो रमा से कर रहा है, ये उल्टी गंगा बही जा रही। दूसरी बात ये है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई भी ज़ईफ या सही हदीस ऐसी दुनिया के अंदर मौजूद ही नहीं है कि आपने 12 रबीउल अव्वल को रोजा रखा। यह भी मैं आपको बता रहा हूं, अल्लाह के नबी ने 12 रबीउल को रोजा रखा हो या बतलाया हो कि 12 रबीउल अव्वल को मैं पैदा हुआ हूं इसलिए उस रोजा रखो, आपने कभी नहीं। 63 बरस की जिंदगी में 23 साल जिंदगी मक्के की, 10 साल जिंदगी मदीने की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 63 दफा 12 रबीउल अव्वल आई, तारीख आई है, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी रोजा, कभी कोई जश्न, कभी कोई नियाज, कभी कोई फातिहा, कभी कोई कुरान खानी, कभी कुछ कभी कुछ भी नहीं किया। और तो और ले लो, दुनिया में अंबिया और रसूल के बाद
जो सबसे बड़ा मकाम इस कायनात में किसी को हासिल है तो आप बता सकते हैं वो कौन सी हस्ती है? वो जात है हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु की। 2 साल और कुछ महीने आपकी खिलाफत रही इस दुनिया के अंदर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे बड़े मोहब्बत यारगार, जिनके बारे में अल्लाह के नबी ने बताया कि अगर उमर की सारी इबादतें तराजू के एक पड़ने पर रख दी जाएं और अबू बकर की सिर्फ वो रात जो गारे सौर में अबू बकर ने गुजारी हैं वो रातें वो एक पड़ने पर रख दी जाएं, फिर भी उमर की इबादतें कब हो जाएंगी अबू बकर की इबादतों के मुकाबले में? वो अबू बकर सिद्दीक उसके जमाने में खुद 12 वफात आ रहे हैं, उसके जमाने में खुद 12 रबीउल की तारीख आई होगी कि नहीं आई होगी? पूछो इन ढोंगी और पाखंडी और शैतानों से, पूछो इन खानकाहों और पीरों मुरीदों पर, इन बदमाशों से जो जश्न ईद मिलाद नबी के नाम पर नौटंकियां करते हैं और नाटक करते हैं, पूरे मुसलमानों को परेशान करते हैं, और यही नहीं हुकूमत वक्त तक आवाज पहुंचाते हैं जी देखो क्रिसमस के ऊपर छुट्टी है, रामनवमी पर छुट्टी है, जयंती पर छुट्टी है, फलाने पर छुट्टी है, हमारे नबी की पैदाइश पर भी हमें छुट्टी मिलनी चाहिए। अस्तग़फ़िरुल्लाह, ये काहिल, ये हराम खोर की और ये हराम खोरिया करने वाले मुल्ला ने इस तरह ये मोहब्बत रसूल का इजहार है? अल्लाह के नबी ने कभी 12 रबी अव्वल को ये नहीं कहा कारोबार बंद करो मदीने के लोगों और हमारे पैदाइश का जश्न मनाओ। और ये मुल्ला जश्न मनवा रहा है आज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। पूछो इन पाखंडियों से, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जरा जरा सी गुस्ताखियों पर आपके हाथ तलवार के ऊपर लरस जाया करते थे, तड़प जाया करते, तलवार निकाल लेते थे कि अल्लाह के नबी हुक्म दीजिए इस मुनाफिक की गर्दन उड़ा दें। वो उमर बिन खत्ताब जो मदीने से गलियों से चले और नबी फरमाते हैं कि शैतान रास्ता छोड़ देता है, वो उमर बिन खत्ताब कि अल्लाह के नबी ने फरमाया लकाना बादी नबी लकाना उमर, अगर मेरे बाद नबी कोई दुनिया में पैदा होता तो उमर होता। 12 बरस और कुछ महीने उनकी हुकूमत रही, क्या 12 रबीउल की तारीख नहीं आई मनाया? सहाबा तो सहाबा हैं, मैं ताबईन की बात करूं, तबे ताबईन की बात करूं, और तो और बात तलख है, कड़वी है, लेकिन हलक के नीचे उतारनी भी है और समझानी भी है, क्योंकि चीड़ फाड़ करने वाला ऑपरेशन करने वाला दुश्मन नहीं होता, वो दोस्त होता ऑपरेशन करना है। इनसे पूछो कि तुम अपने आप को मुकल्लिद कहते हो, इमाम अबू हनीफा, इमाम शाफी, इमाम मालिक, अहमद बिन हंबल, अइमा के मुकल्लिद हो तुम? ए मौलवियों बताओ, इमाम अबू हनीफा ने भी जश्न ईद मिलादुन नबी मनाया कि नहीं मनाया? हा तू बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, दलील दो अगर सच्चों में से हो, वरना लअनतुल्लाहि अलल काज़िबीन, अल्लाह की लानत हो झूठों के ऊपर। इमाम अबू हनीफा की मुखालफत करके तुम बहुत बड़े अपने आप को हनफी समझते हो, और हम इमाम अबू हनीफा के अकीदे पर अमल करके हम अइमा को नहीं मानते, अइमा के गुस्ताख हैं। चलिए सिबत खाक रहा आलम पाक, होश के नाखून लो, इनको पूछो। और कहते हैं कि जो ईद मिलादुन नबी ना मनाए वो कौन है? वो गुस्ताखे रसूल है। तो पूछो इमाम अबू हनीफा गुस्ताखे रसूल थे? अबू बकर गुस्ताख? ए जालिमों से पूछो, तुम्हारी ये बदज़ुबानियां और काफिरियत के फतवे तकफीर के जो तुम कहते हो कि ईद मिलादुन नबी जो नहीं मनाता वो लहाबी है, काफिर है, वो बददीन है, बदमजहब है, उनसे पूछो अबू बकर से लेकर के, और पूरी हमारी तारीख हमारे असलाफ की मौजूद है, हजरत अबू बकर सिद्दीक से लेकर के ताबईन, तबे ताबईन, अइमा मुज्तहिदीन, मुहद्दिसीन, और इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम, इमाम तिर्मिजी, इमाम अबू दाऊद, नसई इब्न माजह, ये पूरे जो हमारी तारीख है इन्होंने नहीं मनाई। बताओ ये सारे के सारे इस मर्दूद की बदज़ुबानियों से काफिर हुए कि नहीं हुए? गुस्ताखे रसूल हुए कि नहीं हुए? बोलो। इसलिए है मुसलमानों, ये चंद शुबहात थे इस मौसम के हिसाब से मैंने आप हजरात की खिदमत में रखे हैं। होश के नाखून लो, समझो, और हक क्या है, बातिल क्या है, उसको समझने की जरूरत है। उसके लिए आप गालियां दो, पीठ पीछे जाकर के इसने तो ये कह दिया, वो कह दिया, कुछ वो आपका अमल आपके साथ है, फरिश्ते नोट कर रहे हैं, हम नहीं हैं कयाम, हम तो हमने बता दिया, हमने झोली खोल दी और नंगा कर दिया, हमने बहना कर दिया, अब इसमें पहचानो हक क्या है बातिल क्या है, वो भी बता दिया हमने, वो भी मैंने बता दिया है। मानो ना मानो जाने जहां इख्तियार है, कयामत के दिन ये नहीं कह सकते जब फरिश्ता पूछेगा कि जब पूछेगा फरिश्ता अलम यातिकुम नजीर, क्या तुम्हारे पास अल्लाह का डराने वाला नहीं आया था? कालू कद जाना नजीर, तो जहन्नम में जाने वाले कहेंगे हाँ हाँ आया था, फकज़्ज़बना, हमने झुठला दिया, वहाबी लहाबी की बातें नहीं मानते जो उस दिन मुगदरे पड़ेंगे, उस दिन कमरें टेढ़ी की जाएंगी, उस दिन लोहों की सलाखें डाली जाएंगी, जब जब होश आएगा।
अल्लाह से तौबा करो, शिर्क और बिदात ये वो जहर हलाल हैं जिसने उम्मत के अंदर इफ्तराक और इंशार पैदा किया हुआ। इत्तेहाद चाहते हो, सुन्नत और तौहीद को लाजिम पकड़ो। अल्लाह हम सबको अपने नबी से सच्ची और पक्की मोहब्बत करने की, सहाबा के मनहज और तरीके पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और हमें हर किस्म के शिर्क और बिदात से तौबा करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अब अगर कुछ सवालात हैं अगर आपके, मैं समझता हूँ सारे शकूक और शुबहात तो मैंने आपके खुद बयान कर दिए हैं, लेकिन इसके बावजूद भी अगर कुछ शुबहात हैं, अहलन व सहलन सवालात हैं, तो 5 मिनट की बात है और पेश करें, इंशाअल्लाह ताला मैं मुख्तसरन उसका जवाब देने की कोशिश करूँगा। उसके बाद रात का खाना हाजिर है, आप हजरात तनाव में। जी कुछ सवाल है? जाने के बाद पीठ पीछे कुछ इधर उधर की गीबतें करोगे, जुबान सड़ेगी, अल्लाह ताला के यहाँ पकड़े जाओगे, याद रखो। कोई सवाल है तो पूछो, नो प्रॉब्लम, पूछो इंशाअल्लाह कुरान सुन्नत की रोशनी में। साल इंडिया में ऐसा हो गया है, बड़े बड़े मौलाना आते हैं तो जानते हैं मुरीद बन रहे हैं, ये फतवा निकाले हैं तो इसलिए मुरीद बन रहे हैं कि ऊपर जैसे आजकल डॉक्टर हुए हैं, थैले छाव डॉक्टर्स क्या करते हैं कि एक बैग मरीज को महल्ले में डिस्पेंसरी खोल ली तो सारे महल्ले के लोग बेचारे में रुजू करते हैं, तो वो एक बैग नहीं उनका इलाज करते कि ये सही हो जाए। सुनो बहुत सुनो, समझ गया मैं, सुनो सुनो, तो वो क्या है परमानेंट मरीज बना लेते हैं, क्या ये मरीज से परमानेंट 2 रुपए की दवा दी, कल 5 की दी, कल परसों 10 की दी, इस तरह आप परमानेंट उनके मरीज हो जाते हैं, थैले में बैठा रखते हैं आपको, जब वो डॉक्टर साहब से दवा ले लो। ऐसे ही अब असल में लोग बिखर जाते हैं तो मुरीद बना बना करके परमानेंट मुरीद आमदनी का जरिया है आप। ये सब क्या है? आमदनी का जरिया है, ये हमारी खेती है, ये हमारी भेड़ें हैं, हमारे पास आनी चाहिए, ताकि कोई दूसरा पीर बैंड के मुँह मुरीद ना बना ले तो वहाँ हंडी पहुँच जाए, गागर पहुँच जाए। ये है सर जी, और वह सब बिदात हैं, ये तमाम सब जो पीरी मुरीदी चलती है ये सब खाने पीने के ढोंग धतूरे हैं और जोड़ते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, ये सब फासिक व फाजिर लोग हैं। जी हमारे मुल्कों में क्यों आवाज नहीं उठा रहे, पूछते क्यों अल्लाह? हमारे मुल्कों में एक तो यह है कि आवाम को मालूमात जिसको है उनकी कमी है कि वो बयान नहीं करते खुल करके, दूसरे कुछ मसलहतों के भी शिकार होते हैं, तीसरे कुछ ऐसे लोग भी हैं जो कहते हैं कि भाई पढ़िए नमाज तो वजू गंगो जमन से हो, राजी रहे खुदा तो ब्रह्मन को गम ना हो, तो वो कहते हैं कि हक बोलेंगे तो खामखा उनसे रिश्ता टूट जाएगा उनसे, इसलिए सब मिट्ठू बने रहो, मीठे बने रहो इसलिए। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी बात नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मुल्कों के अंदर भी हक की आवाज़ हिंदुस्तान हो, पाकिस्तान हो, बांग्लादेश हो, बयान करने वाले करते हैं, और अल्लाह के फजल व करम से उनकी कोशिश और जिद्दोजहद से भी और यहाँ की जिद्दोजहद से भी अल्हम्दुलिल्लाह लोग समझ रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हकायक को जान रहे हैं और अल्लाह ताला उन्हें समझा रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा तादाद अल्हम्दुलिल्लाह कट कट करके आ रही है। अभी देखो अभी मौलाना गए एक मस्जिद में ऐलान करने, अभी वहाँ देखो वहाँ भी वहाँ कह रहे हैं जमात आई हुई है, क्या आई हुई है, कौन सी जमात है भाई? हमने मौलाना से कहा उनको कहो जमात यहाँ भी आई हुई है, यहाँ आ जाओ भाई, यहाँ जमात नहीं तनहा एक आदमी आया है, यहाँ आओ तो तबलीग करो, आपको क्या बोलना, लेकिन नहीं यहाँ भी मुनाफ़त की तरह बीज बो रहे हैं। वो कौन सी जमात है जी? तबलीगी जमात है। क्या है उसके थैले में? रियाजुल सालिहीन एक बगल में होगी, अंदर फजाइल अमाल के वो लाल किताब होगी ज़करिया साहब की, जो शिर्क और बिदात का पलंदा है, अगर खोल के निकालो तो उसके अंदर कुफर और शिर्क से भी बदतर बातें मौजूद हैं। अब हमारे मुल्कों के लोग कहाँ से आए भाई? रियाज से आई हुई है जमात, इसलिए वहाँ जा रही है तबलीगी जमात बैठे, भाई यहाँ तबलीग करो आओ, सेंटर है सब कुछ, लेकिन यहाँ नहीं आएंगे। वो क्यों? इसलिए कि जानते हैं यहाँ आएंगे तो पोल खुलेगा, पोल खुलेगा तो जूते पड़ेंगे, जूते पड़ेंगे तो भगा दिए जाएंगे, तो चुपके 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 चूहों की तरह गलियों में महलों में बैठ बैठ करके लोगों को तबलीग करते हैं। रुबानी साहब अगर दोबारा ऐसी आप बातें करें तो फिर कोई भी नहीं आएगा। मेरा सवाल है कि अगर हम बार बार आपके तबलीग वालों को ऐसी बातें करेंगे तो फिर कोई नहीं आएगा? कोई जरूरत नहीं है, कोई फायदा नहीं है, क्या जरूरत है उनको, उनको बुलाए नहीं, उनको बातें नहीं करेंगे तो फिर उनको कौन समझाएगा, कैसे समझेंगे? नहीं वो नहीं समझे हुए हैं, वो समझे होते, वो समझे होते तो यहाँ आते। हाँ हर मुसलमान को चाहिए कि वो तबलीग करे, बिल्कुल तो पढ़ रहे हो, हर मुसलमान का ये काम है, ठीक है, जैसे डॉक्टर ने बात की है, अगर आप ऐसे तबलीग वालों के खिलाफ बार बार बात, नहीं तबलीग वालों के खिलाफ क्यों बात की जाती है ये भी तो समझें, इसलिए कि तबलीग वालों की के जो किताबें हैं उन किताबों के अंदर शिरकिया और बिदतियाना और खुराफात बातें मौजूद हैं, और ऐसी ऐसी बातें मौजूद हैं कि अगर वाकई आप तालीम याफ्ता और बागैरत हैं पढ़ने के बाद
मैं नहीं समझता हूं कि एक मोमिन आदमी कभी उनकी मदहो सना सताइश कर सकता है। ये बात याद रखिए, यही हमारा जुर्म है कि हम खुल्लम खुल्ला बयान कर देते हैं। अगर हमारे अंदर कोई ऐब है, अल्लाह की कसम सुबह का सूरज बाद में निकलेगा। बताओ कि जनाब तुम्हारा अकीदा ये है और तुम्हारे जो है अमाल ये है, कुरान सुन्नत के खिलाफ हैं, अहलन सहलन, अल्लाह की कसम हम आपकी पेशानी चूम लेंगे। हम जिद नहीं करेंगे, हट धर्मी नहीं करेंगे, लेकिन ये इस्लाम है, सुनिए, ये इस्लाम सबका है। ये इस्लाम किसी के बाप की मीरास नहीं है कि कोई जमात बना ले अपनी, वो बना ले जमात अपनी, उसका दीन अलग, उसका दीन अलग, उसका दीन अलग, ना। ये इस्लाम एक है, कुरान एक है, हदीस एक है, अल्लाह एक है, रसूल एक है। ये बिदात करने वाले जैसा कि मैंने बताया वही मुंतशिर होते हैं। तौहीद और सुन्नत में इत्तेहाद और इत्तेफाक है। अगर आप मुसलमान हैं, अहलन व सहलन, आप हमारे आईना हैं, आप हमें बतलाएं कि जनाब अली आपके अकीदे के अंदर ये फॉल्ट है, ये गलतियां, ये खताएं, अल्लाह की कसम सर झुका के मान लेंगे। हम तो ये मजलिस इसीलिए बपा करते हैं कि बताओ हमको, नहीं तो सुनो कि फलानी जमात के अंदर ये खामियां हैं, ये गलतियां हैं। क्यों? ताकि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह वकूनू मअस्सादिकीन। हमारा यह फर्ज बनता है बहैसियत तालिबे इल्म, हमारा यह फर्ज बनता है बहैसियत डॉक्टर, आपका यह फर्ज बनता है कि मरीज के मर्ज को न छुपाओ। अगर उसे जुकाम है तो बताओ तुझे जुकाम है, तुझे बुखार है तो बुखार है, कैंसर है तो कैंसर है। अगर आप डॉक्टर हैं और छुपाते हैं तो आप बहुत बड़े डाकू हैं, आप इंसाफ नहीं कर रहे कौम के साथ। हम इसलिए बयान करते हैं क्योंकि हम यह समझते हैं कि कुरान और सुन्नत की तालीम हमारे पास मौजूद है, और हम इस आईने में देखते हैं कि हमने किसी शख्स का नाम नहीं लिया है, हमने अब्दुल्ला अब्दुर्रहमान का नाम नहीं लिया है, लिया है हमने एक ऐसे जमात का नाम लिया है जिस जमात को तकद्दस का लिबादा ओढ़ करके लोग उसे मुकद्दस समझते हैं। मैं कहता हूं ये मुकद्दस नहीं, ये सूफियों की और ये फिरका परस्त और ये गुमराहों की टोली है। इसलिए कि इन इस जमात के फाउंडर से लेकर के आज तक इस जमात के अंदर शिर्क और बिदात की पूरी गलाजतें मौजूद हैं और उसका सबूत उसकी किताबें। अच्छा, आपकी समझ में नहीं आता है, आप दलाइल मांगिए अदब से, एहतराम से। हम न दें तो हमारा गिरेबान पकड़िए, अगर है तो तौबा कीजिए, तासुब न कीजिए, अंधी तकलीद न कीजिए, हरगिज नहीं। अगर इस कायनात में कोई मासूम है तो सिर्फ हमारे और आपके नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वही अथेंटिक है, वही सुप्रीम कोर्ट है, वही आखिरी जज हैं, वही फैसल हैं। अपने ईमान को, अपने अकीदे को, कोई बड़े से बड़ा मौलवी हो, कोई बड़े से बड़ा शेखुल हदीस हो, कोई बड़े से बड़ा पीर हो, आसमान में जो है मुसल्ला बिछा करके चल रहा हो, समंदर के ऊपर खड़ाऊ पहन के चप्पल पहन के चल रहा हो, अगर उसका ईमान और अकीदा हम तौलेंगे कुरान और सुन्नत की रोशनी में, अगर सही है तो ठीक है, नहीं सही है तो जूते की नोक पर। हम नहीं मानते उसके वली अल्लाह, हम उसे शोबदाबाज जादूगर समझते हैं। क्यों? हमारे पास वसूल है, जाब्ते हैं। इन वसूल जाब्तों की रोशनी में मैंने आपसे बात करी है, माफ कीजिएगा, मैंने कोई ऑल फॉल बातें नहीं करी है। और अगर है हाथ बुरहानों को मिन कुंतुम सादिकीन, आप हमारी ताइद क्यों नहीं कर रहे हैं? आपके आपको अगर कह दिया गया जमात तबलीग आप जो है दिल बर्दाश्ता हो गए, इसका मतलब यह है कि आपके दिल में उनके ताल्लुक से कुछ ना कुछ मोहब्बतों के गोशे मौजूद हैं। इसलिए मैंने बात कही कि ये मोहब्बतों के गोशे अहले हक के साथ होने चाहिए, अहले तौहीद सुन्नत के साथ होने चाहिए, अहले बिदात के साथ नहीं होने चाहिए। वरना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल मरउ मा मन अहब्बा, आदमी का हश्र उसी के साथ होगा जिससे वो मोहब्बत करता है। अगर आपको हमको, अगर किसी इंसान को अबू जहल पसंद है जाए उसके साथ, अगर किसी को अबू लहब पसंद है जाए उसके साथ, हमें क्या एतराज है? लेकिन हम हमें पसंद है तो हम इसलिए यहां आके बैठे हैं, तो जो भी दीन का काम करता है हमें वो पसंद है। ना, जो दीन का काम कादियानी भी करता है, सुनिए, हर दीन का काम करने, मैंने अभी शुरू में बतलाया कि दीन का नाम लेकर मेरे भाई बहुत सारे लोग नमाज की, सुनिए, अभी मैंने इब्तिदा में बतलाई है, नमाज की तालीम, रोजे की तालीम, हज की तालीम, ये सब दीन है कि नहीं दीन है? दीन है। ये कादियानी भी देता है, शिया भी देता है, मिर्जाई भी देता है, बोहरी भी देता है, खोजा भी देता है, कब्र परस्त भी देता है, मजारी भी देता है, कबूरी भी देता है, सारे देते हैं। लेकिन अल्लाह ने तो दिया है ना उसके, हाँ, तो हक रास्ता उसके ऊपर, हाँ, है ना, वही हक रास्ता। अब तबलीगी भी वही करते हैं। अब जब हम भी नहीं, दलील के साथ नहीं बताते, नहीं है उनके पास दलील। बड़े बड़े आप देखो हज के बाद जो सबसे बड़ा इज्तिमा है, औज़ु बिल्लाह, अरे भाई उससे बड़ा इज्तिमा क्रिश्चियनों का होता है, वो भी ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हैं। क्रिश्चियन भी ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ता है, यहूदी भी ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ता है, मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ते हैं। हाँ, तब मोहम्मद, अब एक कादियानी भी मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ता है। तो हम कादियानी की बात नहीं करते, क्यों कादियानी की बात नहीं करते?
क्यों नहीं करते? देखो जी, अभी आपने नहीं नहीं एक मिनट देखो जी, नहीं कादियानी की बात क्यों नहीं करते, ये जवाब सवाल का जवाब क्यों करेंगे उसी बात? क्यों? क्योंकि वो बिदती है, वो रसूल अल्लाह क्यों बिदती है? वो मैं वही पूछना चाह रहा हूँ, क्यों बिदती है? नहीं आप उसका जवाब दें, आप वही मसला हल है। ये तो गलत बात है। नहीं आप इतने आलिम हैं कि तबलीगी जमात को आप मोमिनीन और मुत्तकीन की सर्टिफिकेट दे सकें और कादियानी को कुफ्र के फतवे दे सकें, आप इतने आलिम हैं, इतनी जानकारी आपको है, लेकिन अब जब मसला आ रहा है तो आप कह रहे हो हम इतने आलिम नहीं है। बात करने का मकसद यह है, पहले हमने कभी यहाँ सवाल नहीं किया, मेरा मकसद करने का बात यह है कि अगर बार बार आप तबलीग के खिलाफ ये बात करेंगे, मैं तबलीग के खिलाफ नहीं कर रहा, ऐलान करते हैं मस्जिद में कि आप बयान सुनने के लिए आ जाए, जब हम बयान सुनने के लिए आते हैं तो आप कभी इनको बिस्तर उठा कहते हैं, कभी इनको बद नजर कहते हैं। मैंने बहुत मामूली बात मैंने कही, मैंने इससे भी बहुत बड़ी बात कही है। फिर अभी आप जब मस्जिद में खड़े होकर ऐलान करते हैं हम आपकी मोहब्बत में यहाँ आते हैं, ना हमारी मोहब्बत में ना आए, आप अल्लाह रसूल की मोहब्बत में आए, माफ कीजिएगा, अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत में आए, आप अपनी नीयत को अभी भी खालिस कर लें, आप अल्लाह रसूल की बात सुनने के लिए आए, मेराज रब्बानी फलानी और ढकानी कोई हैसियत नहीं रखता है। मेराज रब्बानी अगर कुरान और सुन्नत की बात कर रहा है, अहलन सहलन, मेराज रब्बानी अगर कुरान सुन्नत के खिलाफ बात कर रहा है, जूते की नोक पर, तो यही तो बात है ना कि आप अल्लाह के रसूल की बात करने उसको सुनने के लिए आते हैं, खलास अहलन सहलन, अल्लाह आपको इसका अजर देगा। लेकिन जो अल्लाह रसूल के नाम पर ढोंग और धतूरे कर रहे हैं उनका हमारा जरूरी है कि जहां हम या अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाया कि कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरून बिल मारूफ व तनहून अनिल मुनकर, ऐसा नहीं है बिल्कुल। आप कुछ भी मतलब सियासत की तरह बात कर रहे हो, कोई पार्टी को लेकर दूसरी पार्टी को, व्हाट इज दिस? ये सियासत नहीं है, आपके दिमाग में सियासत है तो क्या किया जाए, आप इसको डिवाइड करें और इसको डिवाइड समझें तो ये गलत है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तामुरून बिल मारूफ व तनहून अनिल मुनकर, तुम एक बेहतरीन उम्मत हो, तुम्हें इसलिए पैदा किया गया कि तुम भलाइयों का हुक्म दो बुराइयों से रोको। जहां भलाइयों का हुक्म हम देते हैं, जहां आपको तौहीद और सुन्नत की दावत देते हैं, वहीं शिर्क और बिदअत से रोकेंगे भी। अब इसमें तकलीफ हो, किसी को दुख हो, उसका हमें उसकी हमें परवाह नहीं, वो काम करते हैं, यही काम वो करते हैं, यही बात रोकते हैं। सुनिए, आपने उनकी किताबें पढ़ी हैं, सुनिए नहीं सुनिए, तबलीग जिस चीज की वो करते हैं वो शिर्को बिदात की तबलीग नहीं है। नाम तो शिर्को बिदात का हमारे बरेलवी हजरात भी लेते हैं, फिर भी आप उन्हें बिदती कहते हो, क्यों कहते हो? इसलिए कि वो कहते हैं पर करते नहीं। मिसाल के तौर पर आप फजाइल अमाल उठाइए जो उनकी किताब है, उसके रंग देखिए क्या क्या घोटाले किए गए हैं उसमें, आप पढ़िए, सुनिए नहीं, आप पढ़िए, पढ़ेंगे आपकी आंखें खुद खुलेंगी। हमने कह दिया ना, हमने हवाला दिया, आप उस हवाले की तहकीक करें, जब आप जड़ तक पहुंचेंगे, सिर्फ सुन करके आप उड़ गए नहीं, जो मैं बात कह रहा हूं इसकी तहकीक करें कि उनके यहां शिर्क। अब आपसे मैं आप एक सवाल मैं आपसे करना चाहता हूं, आप डॉक्टर हैं, ये मरीज है आपके पास आया, डॉक्टर साहब मेरी तबीयत खराब है, आपसे पूछा क्या बात है, आपने आला लिया, ये लिया, देख चेक किया, आप नहीं बताएंगे तुझे बुखार है, तुझे सर्दी है, जुकाम है, ये दवा है, ये दवा है, बताएंगे नहीं बताएंगे? फिर वो हक आप हमें क्यों नहीं दे रहे हैं? इसलिए एक सिंपल सी बात है, समझना चाहिए बात, हाँ समझो ना, आप वो हक मुझे क्यों नहीं दे रहे हैं आप? इसलिए कि आप डॉक्टर हैं, आप उसे कह सकते हैं, मैं एक तालिबे इल्म हूं, मैं नहीं कह सकता हूं कि उम्मत के अंदर ये खराबी है, ये खराबी, ये खराबी है, लोगों इससे बचो। हम अभी मैं वही खराबी बता रहा हूं और आप उसके ऊपर जिज्बिज हो रहे हैं, जनाब अली नाराज हो रहे हैं। हाँ, अगर एज ए डॉक्टर आप झूठ बोलते हैं, एज ए डॉक्टर आप झूठ बोलते हैं कि तुझे बुखार नहीं है, तुझे सर्दी नहीं है, तो आप उसके साथ गोया की खयानत कर रहे हैं, या आप डॉक्टर ही नहीं है, या आपको पता ही नहीं है कि जनाब अली बुखार क्या होता है, सर्दी क्या होती है, जुकाम क्या होता है। भाई वही जड़ तो पूरी जो उखार के आप बता रहे हैं इतने पब्लिक, यही चीज मैं बताना चाह रहा हूं कि जो हक आपको हासिल है एज ए डॉक्टर, आप आलिम हैं, आप जानते हैं, आप जानकार हैं मरीज की तबीयत, मरीज मिजाज, आपको पता है इस मरीज को कैंसर है, उसके बावजूद भी आप गोलियों पे गोलियां उसे खिलाए जा रहे हैं, गोलियों पे, नहीं नहीं बेटा तू सेहतमंद है, तू अच्छा है तू, इसका मतलब यह है कि आप, इसका मतलब यह है कि अगर कोई डॉक्टर उसे ऐसा कर रहा है तो उसे पैसे ऐंठने के चक्कर में और कुछ नहीं, एक सही और
अमानतदार डॉक्टर का फरीजा यह है कि उसे मशवरा दे कि बेटा तुझे कैंसर है, एक नहीं तो हजार नहीं लाखों रुपए की गोलियां खा ले, तुझे कोई फायदा नहीं पहुंच सकता जब तक ये कैंसर मौजूद है, तू जा कैंसर का ऑपरेशन करा ले। ठीक है, हम भी यही कहते हैं कि कोई भी इंसान, हमने कोई भी इंसान एज ए जमात हो या एज ए तंजीम हो या एज ए तहरीक हो, एज ए फर्द हो, अगर उसके अंदर शिर्क और बिदत के जरासीम मौजूद हैं, अल्लाह की कसम वो नमाज नहीं, रोजे नहीं, वो दुनिया भर की दावत दे दे, उसके मुंह पे मार दी जाएगी, उसका कोई फायदा नहीं। तो फिर इख्तलाफ क्यों करते हो भाई? तो फिर आपको तकलीफ क्यों हुई? अभी बात ये है कि अभी आपने डॉक्टर साहब की मिसाल दी है कि डॉक्टर साहब उसका इलाज नहीं करते, तो ये गलत करते हैं। तो इसका मकसद ये है कि जितने उलमा इकराम हैं वो बिल्कुल फारिग हैं। आपको मकसद ये है कि जितने उलमा इकराम हैं दुनिया में, वो डॉक्टर साहब से पूछिए कि अगर 10 डॉक्टरों ने मिल करके कह दिया कि ये मरीज सही है और डॉक्टर साहब की अपनी तहकीक और तफ्तीश से और हकायक से और बाकायदे दलाइल से कि ये आदमी वाकई मरीज है, अब वो कह नहीं, हम तो जी 10 डॉक्टरों से कह करके आए हैं तो हम कैसे मरीज हो सकते हैं, तो और वो मर जाए तो इसका जिम्मेदार कौन है? तो खलास, तो ऐसे ही 10 जाहिल भी हो सकते हैं, वो आलिम नुमा जाहिल भी हो सकते हैं। लेकिन हम उलमाए कराम की बात करते हैं। भाई आप उलमाए कराम की, आप कुरान सुन्नत की बात करें ना। नहीं, आपको मुसलमान रहना है, आपको किसी जमात में नहीं जाना है, आपको किसी जमात में अल्लाह ताला ने पैदा नहीं किया। नहीं सुनिए डॉक्टर साहब, आप मुसलमान हैं, आप मुसलमान हैं, आप किताब सुन्नत के पैरोकार हैं, आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जमात के साथ रहें, आप किसी जमात के साथ जो इंसानों ने बनाए हैं, कादरी साहब ने बनाए हैं या इलियास साहब ने बनाए हैं या जो है बरेली इमाम साहब ने बनाए हैं, फलाने या फलाने ना, किसी जमात के साथ आपको रहने का हुक्म नहीं दिया गया। यह बात आपको जिसने भी बताया उसने आपको मिसगाइड किया है। अतीउल्लाह अतीउर रसूल, बस यह है असल जमात। अबू बकर किस जमात के साथ थे? उमर बिन खत्ताब किस जमात के साथ थे? हज़रत इमाम हनीफा, इमाम शाफी, इमाम ये किस जमात के साथ थे? सहाबा ताबईन किस जमात के साथ थे? आपको जिसने ये बताया कि आपको किसी न किसी जमात के साथ जरूर मिलना है, ये उसने मिसगाइड किया आपको, उसने खयानत की आपके साथ, उसने बददियानती की। हमें अल्लाह ने किसी जमात के साथ पैदा नहीं किया। आपको अल्लाह के रसूल फरमाया, अल्लाह ताला ने फरमाया कुनू मअस सादिकीन, ये है जमात, ए ईमान वालों सच्चों के साथ बैठो। सच्चा कौन है? जो अल्लाह के साथ सच्चा हो, रसूल के साथ सच्चा हो, आपस में सच्चा हो, जिसका ईमान और अकीदा सच्चा हो। सच्चा कैसे होगा? अल्लाह और उसके रसूल की तरह आपका ईमान और अकीदा होना चाहिए। अहरू गहरू नथू घरू जुम्मन जुबराती की तरह नहीं होना चाहिए कि दाढ़ी बढ़ा ली, टक्कर बांध लिया, जुब्बे छुब्बे ले लिए, बिस्तरे ले लिए, अल्लामा हो गए, चलो इनके अकीदे की तरफ। ये कौन है भाई? आओ इज्जत से एहतराम से आओ बैठो, अपना अकीदा बयान करो। आपका अकीदा क्या है? क्या है आपका अकीदा बयान करो। कुरान और सुन्नत के मुताबिक है, अहलन सहलन सलाम, लेकिन कुरान और सुन्नत के मुताबिक नहीं है, मा सलाम, जाइए आप अपने आप को सही कीजिए, दुरुस्त कीजिए, आपके अंदर शिर्क है, आपके अंदर बिदात है, तौबा करो इससे, ये हमारा फर्ज बनता है। बताएं कोई भी जमात के, कोई भी आलिम कुरान और सुन्नत के मुताबिक चल रहे हैं, उसमें कोई एतराज करने का सवाल ही नहीं है सर। यही इख्तलाफ है ना, कुरान और सुन्नत नहीं लेते, दूसरा किताबों का हवाला देके ये करते, ये एतराज है ना जमातों के दौर में। कोई भी जमात कुरान और सुन्नत के मुताबिक आलिम हो तो तनकीद नहीं, एक दूसरे के ऊपर तनकीद नहीं, मर्ज बता देने से, मर्ज बता देना। देखें तनकीद होगी जब आप कहोगे ला इलाहा इल्लल्लाह, है ना, तो अबू जहल को अबू लहब को तकलीफ होगी। आप ये कहो, सोचो कि अबू लहब अबू जहल को तकलीफ ना हो, कोई भी पार्टी से अमेरिकी कॉन्स्टिट्यूशन पे बेसिक जो ये है वो उसको ये रहने का कोई मसला नहीं है, इधर मुख्तलिफ किताब का दलील है, ये इख्तलाफ है। हां वो जो फलाने अल्लाने की बात आती है कि जी हमारे फलाने ने कहा, हमारे फलाने आलिम ने फरमाया, ये नहीं, कोई भी आलिम कहे उस आलिम की बात को कुरान और सुन्नत के ऊपर पेश करो। अगर मौलवी साहब जमात इस्लामिया वाले भी जो अपने आप को कहते हैं जैसे हम नहीं मानते, मैंने कहा कोई भी शख्स हो उसकी बात को कुरान और सुन्नत पे पेश करो, अगर वो सही है अहलन व सहलन, नहीं सही है हटाओ, बात खत्म। बात खत्म इतनी बात है, तो हम बस वही तो हम आपको और क्या समझा रहे हैं कि हमारी बात को मानो। हम तो ये कह रहे हैं हमने तबलीगी जमात की किताबों को कुरान सुन्नत पेश किया, हमें बकवास नजर आई, शिर्क और बिदत नजर आ रहे हैं।
आप भी पेश करो, अब समझ में आ जाएगा। वला और बरा ये इस्लाम का रुकन है, मालूम है आपको। दोस्ती और दुश्मनी, दोस्ती किससे की जाए और दुश्मनी किससे की जाए, ये ईमान का जुज है, ईमान का हिस्सा है, रुकन है। ला इलाहा इल्लल्लाह, ये है वला और बरा, कि तमाम माबूदाने बातिला से इनकार हो। इनकार ये नहीं कि उनसे भी मोहब्बत हो इनसे भी हो, ना। अल्लाह ने बोला ला इलाहा, पहले इनकार करो, इनकार खलास, तर्दीद करो, तनकीद करो, ए तेरे बुत ना उठ सकते हैं, ना बैठ सकते हैं, ना चल सकते, ना फिर सकते, ना खा सकते, ना फिर सकते। ला इलाहा ये झूठे, पहले इनकार। सर आपने बोला एक सेकंड पहले सुनो, पहले इनकार फिर अल्लाह की तौहीद दिल में आएगी, समझ रहे, तब अल्लाह आपके दिलों में आएगा। आप ये कहें कि नहीं उधर भी हमारे हाथ मिले रहे, इधर भी नहीं हो सकता। तो यही तो वो कहते हैं, आप ये बात नहीं बताते जो अभी आप बता रहे हैं। अब आप न सुने तो बात हम तो और क्या समझा रहे हैं, तो वो करते हैं। अल्लाह के बंदे हम यही तो समझा रहे हैं, आपकी समझ में ना आए ना आप सुन रहे तो हम क्या करें। आपके दिमाग में पता नहीं क्या बैठा हुआ है, जब से तो मैं यही चिल्ला रहा हूं और क्या कर रहा हूं। वो ये बात नहीं कह सकते, माफ कीजिएगा। अब देखें एज ए जमात, एक जमात है, देखो देखो सुनो, अब जमात की बात आई है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इफ्तरकतिल यहूदु अला 71 फिरका, यहूदी 71 फिरकों में बैठे। वफ्तरकतिन नसारा अला 72 फिरका, नसरानी यानी क्रिश्चियन ये 72 फिरकों में बैठे। सतफ्तरिकु उम्मती अला 73 फिरका, मेरी उम्मत 73 फिरकों में बैठेगी। कितने फिरकों में? यानी यहूदो नसारा से एक हाथ आगे रहेगी, 73 फिरकों में बैठेगी। कुल्लुहा फिन्नार इल्ला वाहिद, इन 73 में 72 जहन्नम में, एक जन्नत में जाएगी। ये जो उम्मत है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, ये उम्मत मुस्लिमा, ये हिंदू क्रिश्चियन ये नहीं, ये खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत जो आपने फरमाई ना, ये मुहद्दिसीन अहले इल्म ने बयान किया, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो उम्मत जो कलिमा पढ़ रही है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, इसमें 73 फिरके होंगे और इसमें ये कलिमा पढ़ने वाले 72 जहन्नम में जाएंगे, एक जन्नती होगा। कीला हुमा हिया या रसूलुल्लाह, सहाबा किराम पूछा अल्लाह के नबी कि वो जमात क्या है, कौन सी है, उसके अलामात क्या है। कला मा अना अलैहि वसहाबी वफी रिवायत मा अना अलैहि अलयौम वसहाबी, मैं जिस पर हूं और मेरे सहाबा जिस पर हैं, और एक दूसरे बात में है आज जिस दीन पर मैं हूं और मेरे सहाबा, जो लोग कयामत तक उसके ऊपर कायम और दायम रहेंगे वही जन्नत में जाएंगे, बाकी सब जहन्नम में जाएंगे। तौल लो अपने आप को, जमात को तौल लो, एज ए फर्द तौल लो, खलास बात ही खत्म ना। ये मीजान है, ये तराजू है, इसी आईने में हक और बातिल के फैसले कर लो, बात खत्म, झगड़ा ना करो, लड़ाई ना करो। तो सर नाम कैसे पड़ गया? क्या चीज? जैसे इंसान बहसियत इंसान हम हैं, ऐसे ही बहसियत इंसान हमारा नाम अब्दुल्ला भी है, अब्दुर्रहमान भी है। नाम लोगों ने रख लिए ताकि जनाब अली रोटियां बोटियां खाने में जरा आसानी हो जाए, हमारा आदमी उधर ना जाए, उधर का आदमी उधर ना जाए, हमारा कस्टमर हमारे ही पास रहे। हमारे पास भी मसनद होनी चाहिए, उनके पास भी मसनद होनी चाहिए, आप ही गद्दी के मालिक बने बैठे रहे, इसलिए नाम रखे गए पहचान के लिए, और अल्लाह ने रखवाए, रखवाते नहीं तो नबी की ये खुशखबरी, ये पेशीन गोई साबित कैसे आती कि 72 जहन्नम में जाएंगे। नाम रखेंगे तो मैं ये तो खुद सहाबा ने अपना नाम रखा है कि नहनु अहलुल हदीस, सहाबा ने, मुहद्दिसीन ने अपना नाम रखा है, इस पे कोई इतराज नहीं कर सकते। तो सहाबा ने अपने लिए पसंद किया है इसलिए कि अहलुल राय पैदा हो चुके थे, अहलुल बिदअ पैदा हो चुके थे, सहाबा के जमाने में राफिज़ी शिया पैदा हो चुके थे, इसलिए इस नाम को रखा गया ताकि इन जलीलों से हमारी चनांत रहे, समझ रहे ना, वरना वो भी अपने आप को मुसलमान कहते, खवारिज भी अपने आप को मुसलमान कहते, जो हज़रत अली और हज़रत अमीर मुआविया और दीगर सहाबा को काफिर कहते थे, बर्जस्ता काफिर कहते थे, अली काफिर है, और नमाज पढ़ते थे, मस्जिदें बनाते थे जनाब अली, और आज भी हैं। क्या करेंगे आप? ये फितना है, इस फितने में जरूरत इस बात की है कि हर उम्मत का फर्द फर्दन फर्दन अपने दिमाग को खोले, कुरान और हदीस का मुताला करे और खुद दीन को समझने की कोशिश करे और अहले इल्म से रुजू करे, जिनके बारे में उसे यकीन है कि वाकई ये हमें सही बात बताएगा, उससे पूछे
और एक से नहीं 10 से पूछे। जैसे एक डॉक्टर से पेट नहीं भरता तो 10 डॉक्टर के पास, और डॉक्टरों में भी कई कैटेगरियां होती हैं। ये कुछ डॉक्टर ये थैले छापे, वो फलाने छापे, वो ढकाने छापे, कोई MBBS है, कोई BOM से, कोई कुछ है, कोई कुछ है, कोई डॉक्टर के यहाँ कंप्यूटरी करके भी डॉक्टर बन जाता है, और डुप्लीकेट सर्टिफिकेट। हमारे यहाँ भी ऐसे मौलवियों में है भाई, मौलवी की खिदमत करके करके अल्लामा बन गया, अपने आप को टोपा टुप्पी लगा लिया, जैसे डॉक्टर बन गया ऐसे ये भी बन जाता है, तो उसको डॉक्टर नहीं कहते। लेकिन बन बन करके लोग गलत सलत दवाएं देते हैं, मरते हैं लोग, अपनी कमाई करते हैं। हर डिपार्टमेंट में ऐसे डुप्लीकेट लोग मौजूद हैं। एक डॉक्टर अगर उसने इल्म नहीं हासिल किया डॉक्टरी का और वो चले इंजेक्शन लगाने, तो आप उसके खिलाफ आवाज उठाएंगे कि नहीं उठाएंगे? एक शख्स जिसको इल्म ही नहीं है वो चले तबलीग करने, वो किस चीज की तबलीग करेगा हमको बताएं? जो जाहिल है बेचारा, उसे इल्म की जरूरत है, उसे कुरान की जरूरत है, उसे खुद अंधा क्या दूसरों की रहबरी करेगा? कहां से आ रहे हैं? ईरान से आ रहे हैं, कहां से आ रहे हैं? इंग्लैंड से आ रहे हैं, कहां जा रहे हैं? अमरीका जा रहे हैं। तुम खुद जाहिल है बेचारा, आलिम नहीं है वो, कहां जा रहे हो? तबलीग करने जा रहे हो। तबलीग कहते हैं फैलाने को। क्या तुम फैला रहे हो? तुम्हारे पास है क्या? कुछ नहीं है, फिर भी उसका नाम तबलीग तुमने रखा हुआ है। ये क्या हिमाकत है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, सहाबे कराम ने भी तबलीग किए, हम भी तबलीग कर रहे हैं, लेकिन पहले इल्म हासिल करो, पहले इल्म फिर उसको फैलाओ। इल्म है ही नहीं, हम फैलाएंगे क्या? जब कोई मसला फंसेगा तो मेरे अमीर साहब से पूछ लीजिए, हम तो आलिम नहीं है। अरे अभी तक तो आप आलिम की बात कर रहे थे, तबलीग करने निकले, अब जब आप फंसे तो कह रहे हैं आलिम नहीं है, गलत बात है। इसलिए ये बगैर इल्म के किसी को फतवा देना, किसी की तबलीग करना बगैर किसी बात के जाने हुए, जहालत में इस तरह की हरकतें करना, ये हराम है, ये हराम है। ये उलमा का मैदान इतना घटिया नहीं है जितना दुनियादारों ने समझ रखा है। अपने अपने मैदान में तो हमें नहीं घुसने देते। किसी इंजीनियर है तो आपको क्या पता है इंजीनियर की सियासत, आपको क्या मालूम है सियासत, हम डॉक्टर आपको क्या मालूम डॉक्टर। जनाब अली यही कुरान और हदीस ही एक घटिया मैदान मिला है कि जो भी दाढ़ी और मोछ बढ़ा ले, टोपी लगा ले, अल्लामा बने फिरे ना। अहले इल्म ने इसके ऊपर कदगन लगाई हुई है, अहले इल्म मुहद्दिसीन बाकायदे बाकायदे। यहां तक इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया कि अगर एक आदमी बहुत बड़ा मुत्तकी है, परहेजगार है और नमाज पढ़ता है, सब कुछ करता है, लेकिन उसके बारे में यह है कि वो झूठ बोल देता है, तो आप बताएं कि उसके बारे में यह बताया जाए कि वो झूठ बोलता है कि नहीं बताया? इमाम अहमद बिन हंबल कहते हैं अहलुस सुन्ना वल जमा का मनहज है कि उसको सबसे पहले बताया जाए कि यह झूठा है। क्यों? इसलिए कि वो झूठा है, वो उसके अंदर एक खराबी है उस, और बकिया नेकियों की वजह से लोग उस खराबी को भी अच्छा समझ करके पकड़ लेंगे, इसलिए उसको पहले बताया जाए झूठा है, पहले बताया जाए कि ये झूठा है, ताकि उसकी खराबियों को लोग अच्छा समझ करके ना बना। क्योंकि वो तो है जहां तक नमाज रोजा हज ज़कात, वो नहीं बयान किया जाएगा उसका, उसका नहीं बयान किया जाएगा, उसकी नमाज रोजे उसकी जात तक है बस। लोगों को वो नमाज पढ़ता है अपने लिए पढ़ता है, हमारा कोई फायदा हो सकता है? लेकिन वो झूठा है, लोगों को बताया जाए ये झूठ बोलता है, ताकि उसके शर से लोग महफूज रहें। ऐसे ही कोई भी जमात कोई भी फर्द अगर शिर्क और बिदअत के अंदर मुलव्वस है, उस जमात के बारे में बताया जाएगा कि इस जमात के अंदर शिर्क और बिदअत है, ताकि उसकी और दीगर खराबियां उसके अंदर मुंतकिल ना हो सके, वो अपने और जरासीम को उनके मुंतकिल ना किया जाए। यह मुहद्दिसीन का वसूल है और यह उम्मत का वसूल है, यह अल्लाह उसके रसूल के वसूल है। या अय्युहल्लज़ीन आमनू इन जाकुम फासिकुन बिनबईन फतबय्यनू। कोई भी शख्स खबर लेके आए उसकी तहकीक करो, बगैर तहकीक कौवा कान लिया जा रहा है, कौवे के पीछे मत दौड़ो। आज इसीलिए हम गुमराह हुए, आज इसीलिए हम जो है भटक रहे हैं और जहन्नम के राहों पे चल रहे हैं। अल्लाह से तौबा करें हम और अल्लाह से डरें और सच्चे लोगों के साथ बैठे, सच्चे लोगों के साथ। एक जमात जन्नती है, बाकी सब जहन्नमी है। वो जमात मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह, कुरान और सुन्नत की जमात है अल्हम्दुलिल्लाह, उसके साथ बैठो उठो। लेकिन जब पता चल जाए, एक आदमी अगर जनाकारी में मशहूर हो जाता है या पकड़ा जाता है, एक ही दफा बेचारे ने जना किया है, आइंदा उसे अपने दरवाजे पर कोई नहीं बिठाता है।